Warm greetings to you all. Research Culture Society is a government-registered scientific research organization. Society is working for research community at the national and international level to impart quality and non-profitable services. Our members are scholarly educationists from various universities and institutes of repute. Here the faculties, research scholars and students interested in the area of research are given guidance and support in how their work can contribute to the betterment of our present and future generations. Research Culture Society is conducting conferences, seminars, symposiums, workshops, training and development programs on different themes. Society has organized nearly around 40 conferences, seminars, symposiums successfully at national and international level in association with different educational institutions and published selected research papers as journal special issues and book proceedings. Society is running international level referred, peer-reviewed journals with ISSN and books publication with ISBN. Educational institutions, colleges, universities are being welcomed for Memorandum of Understanding and collaboration to organize events. Society is promoting and sponsoring educational events as well as publishing research work in collaboration. Society also offers membership. The journals associated with Research Culture Society referred, indexed and with high impact factor. Society journals are publishing research papers, articles in all fields and subjects related to sciences, health sciences, engineering, agriculture, pharmacy, commerce, management, social sciences, arts, humanities, education, law and life skills. Research Culture Society also publishes book in both print and online with ISBN. It will also be a co-sponsor for organizing conferences and seminars. Research Culture Society also provides print and online book publications with ISBN. Society invites book publication in all study subjects and categories, thesis converted into book and conference proceedings publication also available. We arrange special lectures on soft skills, communication skills, personality development, behavior improvement, human resource development, career development, general knowledge improvement, environmental issues and improvement etc. in different institutions, colleges, universities and schools. We organize excellence and achievement awards in different categories, RCS awards, SRA awards. We do evaluation and accreditation of educational institutions with grade system. We arrange competitions on research in science and technology, general and technical knowledge in colleges and schools. आज स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। वर्तमान परिदृश्य में साहित्य और मीडिया संस्कृति विषयक साप्ताहिक अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला में आज हम साहित्य व मीडिया में राष्ट्रवाद विषय पर चर्चा करेंगे। आज हमारे साथ में जुड़े हुए हैं मुख्य वक्ता डॉक्टर मोहसिन खान सर। आप जेएसएम महाविद्यालय अलीबाग महाराष्ट्र में स्नातकोत्तर हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर हैं एवं वहां पर शोध निर्देशक के रूप में अपनी सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। आपके 75 से अधिक शोध पत्र विभिन्न राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर की पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हैं। साथ ही अभी तक एक उपन्यास उनका त्रित्रय नाम से प्रकाशित हुआ है, सैलाब नाम से एक गजल संग्रह, रंगतंत्र नाम से काव्य संग्रह और कबर खुदा शीर्षक से कहानी संग्रह प्रकाशित हैं। साथ ही समीक्षात्मक पुस्तकों में प्रगतिवादी समीक्षा और डॉक्टर रामविलास शर्मा, दिनकर का कुरुक्षेत्र और मानवतावाद, अनुवाद का समकाल, रहीम के काव्य में पुराख्यान आदि समीक्षात्मक पुस्तकों का लेखन आपके द्वारा किया गया है। कुछ संपादित पुस्तकें भी हैं जैसे कि खंड खंड अग्नि, भाव संवेदना और शिल्प, देवनागरी विमर्श, गद्य के विविध आयाम और कथा संचयन पुस्तकें जिनका संपादन आपके द्वारा किया गया है। आपको
नागरी लिपि परिषद नई दिल्ली द्वारा शोध वर्ग के अंतर्गत शोध निबंध पर अखिल भारतीय स्तर पर पुरस्कार प्राप्त हैं। दलित साहित्य अकादमी द्वारा डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर फेलोशिप सम्मान प्राप्त हुआ है। डीजी एनसीसी का राष्ट्रीय कैडेट कोर अधिकारी सम्मान डीजी बैटन का प्राप्त हुआ है और कुलावा गौर सम्मान तथा कुछ और राष्ट्रीय और राज्य स्तर के पुरस्कार आपको प्राप्त हैं। विशेषकर डॉक्टर मोहसिन सर के संदर्भ में कहना चाहूंगी कि वे हिंदी साहित्य के अध्येता हैं। एक साहित्य के अध्येता होने के कारण से संवेदनशीलता उनके व्यक्तित्व में है, उनके लेखन में है। दूसरी तरफ एनएसएस अधिकारी होने के नाते एक जवान जो सीमा पर तैनात रहता है उसकी संचेतना भी उनके लेखन और उनके व्यक्तित्व में दृष्टिगोचर होती है। जब उनकी कोई गजल या उनकी कोई निबंध समीक्षा हम पढ़ते हैं तो लगता है कि सीमा पर खड़ा हुआ एक सैनिक जब देश की विषम परिस्थितियों से करुणा सिक्त होता है तो किस प्रकार से उसकी करुणा और वेदना की अभिव्यक्ति होती है, वह सर के रचनात्मकता में, सर की रचनाओं में हमें नजर आता है। और आज का जो विषय है साहित्य व मीडिया में राष्ट्रवाद, स्वतंत्रता दिवस पर हम इस विशेष विषय को सुनेंगे मोहसिन सर से, जो इस विषय के विशेषज्ञ हैं और बहुत ही अच्छे से अपनी बात रखेंगे। स्वागत है सर, मैं बहुत ही सम्मान के साथ में डॉक्टर मोहसिन खान सर को आमंत्रित करती हूं कि आप आकर के अपना वक्तव्य प्रदान करें। सर स्वागत है आपका। डॉक्टर मोहसिन खान सर, अगर आप सुन पा रहे हैं तो कृपया स्वयं को अनम्यूट करें और अपनी बात रखें। समस्त प्रतिभागियों को स्वतंत्रता दिवस की 74वीं वर्षगांठ पर मुबारकबाद देना चाहूंगा। हमारा देश विकास करे, तरक्की करे, गरीबी से दूर हो, ये एक मेरी धारणा है और दुआ भी है। हम सब समान अवसर प्राप्त करें और स्वतंत्रता के साथ रहें। विदुषी मैडम का मैं पहले ही धन्यवाद अदा करना चाहूंगा। सारा आयोजन का, सारा कार्यभार और लोगों का अरेंजमेंट, वक्ताओं का अरेंजमेंट करना, उनसे बातचीत करना, फिर इस संपूर्ण आयोजन में जिस तरह से वो कुशल संचालन कर रही हैं और जिस जिम्मेदारी से वे संचालन में भागीदारी बनी हुई और जो जिम्मेदारी इन्होंने अपने कंधे पर उठाई है, वह एक प्रशंसनीय बात है और इनके व्यक्तित्व की एक विशेषता है। ये गंभीर सोचने वाली महिला है और गहरे रूप में किसी चीज को सामने रखने में सक्षम है, जैसा इनके वक्तव्य से भी हमें पता चला था। और यूं भी युद्ध हमेशा उन्माद से किए जाते हैं, जब राष्ट्रवाद की अधिकता हो जाती है और वह साम्राज्यवाद की दिशा में आगे बढ़ जाता है तो इस तरह के उन्मादी, अंधत्व भरे, तमस भरे निर्णय लिए जाते हैं और इन निर्णयों में वे पिसते हैं जिनकी कोई भागीदारी नहीं, जो अपने अस्तित्व को बचाने में लगे हुए हैं, जो दिन रात की दो रोटी कमाने में अपना अस्तित्व समझते हैं, वे लोग ऐसे युद्धों में, ऐसे युद्ध उन्माद में फंस जाते हैं और उनका जीवन समाप्त हो जाता है। उनकी करुण गाथाएं जब बाहर निकलती हैं तो हमारा हृदय चित्कार से रो उठता है और हम उन आंसुओं को बाहर निकाल भी नहीं सकते और पी भी नहीं सकते। वो आंसू सदा के लिए कंठ में फंसे रह जाते हैं और वही हमारे जीवन के गरल बन जाते हैं। मैं आज इसी संदर्भ में एक लंबी बात आपके साथ करूंगा, एक लंबा संवाद आपके साथ करूंगा। बहुत ज्यादा सैद्धांतिक ना हो जाए, बहुत ज्यादा व्यवहारिक ना हो जाए, बहुत ज्यादा आलोचनात्मक ना हो जाए, बहुत ज्यादा असंतुलित ना हो जाए, इस बात की भी मैं बराबर खबर लेता रहूंगा अपने आप में कि मैं आपको क्या देना चाहता हूं, आप मुझसे क्या प्राप्त कर सके। जो मेरा सामर्थ्य है
वो सामर्थ्य मैं आपके सामने रखूंगा। हो सकता है मेरी किसी बातों से आप, आपके सहयोगी या अन्य व्यक्ति राजी ना हो, सहमत ना हो और वो अपना मत विभिन्न रखते हो। मत विभिन्न रखना हमारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, मत विभिन्न होना चाहिए। वाद विवाद और संवाद से ही चीजें आगे बढ़ती हैं। उन्हीं वाद विवाद संवादों के तहत मैं आपके सामने अपनी बात रखना अब शुरू कर रहा हूं। उम्मीद है आपको ये वक्तव्य पसंद आएगा, इस पर डिस्कशन होगा। हम सोचेंगे कि जो सकारात्मक पक्ष है वो उभर कर आए और नकारात्मक पक्ष चाहे वो किसी भी तरह की गतिविधियों, वादों से, विवादों से, राजनीतिक शक्तियों से, उनकी विचारधारा से और किसी विशेष वर्ग या समुदाय से भले ही प्रेरित हो, उन्हें हमें छोड़ना होगा। हमें सत्य का पक्ष मजबूत करना होगा और जो खरी बात है वो खरी बात यहाँ प्रस्तुत करना होगी। तो मैं जो खरी बातें कहूंगा, हो सकता है आप ना इत्तफाकी रखते हो, लेकिन बात मेरी दृष्टि में खरी है, हो सकता है आपकी दृष्टि में खरी ना। हम सबसे पहले जो रिसर्च, जो हमारा संस्थान है, उस संस्थान की कुछ बात यहाँ पढ़ना चाहूंगा। यहाँ उपयोग की गई सचित्र दृश्य श्रव्य वीडियो सामग्री विभिन्न वेबसाइटों से ली गई है। विशुद्ध रूप से इस कार्यक्रम में शैक्षणिक और अनुसंधान उद्देश्यों के लिए इसमें आर्थिक लाभ या किसी को किसी भी समुदाय का नुकसान पहुंचाने का कोई इरादा नहीं है। चित्र, वीडियो, नारे हो सकते हैं जिनमें विषम भाषा या वैचारिक निहितार्थ हो सकते हैं। प्रतिभागियों को ऐसी यथार्थवादी प्रस्तुति के लिए वयस्क और अकादमिक रूप से खुले विचार वाला माना जाता है। कार्यक्रम प्रस्तुति में व्यक्त किए गए विचार और राय लेखकों, लेखक, वक्ताओं और या किसी भी संगठन के दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व नहीं करते। ऑर्गेनाइजर और ऑर्गेनाइजर सोसाइटी किसी भी मामले में ये दावे का जिम्मेदार नहीं है। आखिरकार सामग्री वास्तविक स्रोतों से आती है जो केवल शैक्षणिक और ज्ञान साझा करने के उद्देश्य से उपयोगी है। धन्यवाद। इसके बारे में यही बात अंग्रेजी में दी है और यहाँ स्वतंत्रता दिवस की जो शुभकामनाएं हैं वो पटेल साहब की तरफ से, उनकी सोसाइटी की तरफ से मैं आपको यहाँ प्रस्तुत कर रहा हूँ। साझे रूप में मनोकामना उन्हीं की है, उन्हीं की सोसाइटी की मनोकामना है। स्वतंत्रता दिवस पर वे कुछ पंक्तियां आपके लिए कहते हैं। प्रीत पावन मीरा सी हृदय में गंगा है, क्षमा पर मिटने को फिर आज उड़ा पतंगा है। ना पूछो हम इस पर कुर्बान क्या कर सकते हैं, गीता हमारी, कुरान हमारा, ईमान तिरंगा है। बहुत अच्छी पंक्तियां, बहुत अच्छा भाव। मैं चिराग जी के प्रति बड़ा आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने इतना अवसर पर इतनी अच्छी बात कही। एक और बात इसी संदर्भ में, हमारे जो देश है उसी से संबंधित हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक डॉक्टर इकबाल, जो उर्दू के प्रतिष्ठित शायर रहे हैं और राष्ट्रवादी शायर रहे हैं, उन्हीं की पंक्तियां यहां मैं पढ़ रहा हूं। चिश्ती ने जिस जमीन पे पैगामों का हक सुनाया, चिश्ती ने जिस जमीन पे पैगाम हक सुनाया, नानक ने जिस चमन में बदहद का गीत गाया, तातारियों ने जिसको अपना वतन बनाया, जिसने हिजाजियों से दश्त अरब छुड़ाया, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। यही एक राष्ट्रवादी विचारधारा और एक देशभक्ति का प्रमाण पंक्तियों में प्रस्तुत कर गए डॉक्टर इकबाल। भले ही बाद में उन्हें जिस तरह के दंश झेलना पड़े, लेकिन उनका यह तराना बड़ा मशहूर और अमर है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी
ये गुलसिता हमारा। तो आज का मैं वक्तव्य शुरू करने जा रहा हूं। जो अगली स्लाइड, साहित्य व मीडिया में राष्ट्रवाद, ये आप यहाँ एक कोलाज देख रहे हैं। ये कोलाज जो आपके सामने प्रस्तुत है, ये एक संपूर्ण रूप में आपको एक चित्रात्मक भाषा के माध्यम से ये बात अपनी प्रस्तुत कर रहा है। यहाँ चित्रों के माध्यम से कि जो जितना संपूर्ण वैचारिक वक्तव्य है, वो वैचारिक वक्तव्य यहाँ आपके सामने दिखाई दे रहा है। जहां पर महापुरुष है, जहां पर मीडिया है, जहां पर गीतकार है, जहां पर साहित्यकार है, जहां पर सोशल मीडिया है, जहां पर फिल्में हैं, ऐसा पूरा संपूर्ण एक कोलाज आपके सामने प्रस्तुत है, जो आगे आने वाले वक्तव्य की बात करेगा और दर्शाएगा कि कहां कहां हम राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद की बात देख सकते हैं और किन अर्थों और किन संदर्भों में देख सकते हैं, कहां से किन राष्ट्रवाद का कहां कैसा कनेक्शन होता है और वो किस गति को हमें ले जा सकता है और हमारा वेग उस गति में क्या रहेगा। नेक्स्ट, अगला जी, ये इस संपूर्ण वक्तव्य की रूपरेखा है। विषय, साहित्य व मीडिया में राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद का अर्थ और स्वरूप पर हम यहाँ चर्चा करेंगे कि राष्ट्रवाद क्या है, क्योंकि राष्ट्रवाद से संबंधित बहुत सारी चीजें कुछ भ्रमात्मक और भ्रम पैदा करने वाली हैं। कंफ्यूजन हमें ना रहे, हम विभिन्न चीजों से तुलना करते हुए और राष्ट्रवाद के स्वरूप को निर्धारित करेंगे। वास्तव में है क्या, किन लोगों ने क्या परिभाषाएं दी, कैसा उस हर व्यक्ति की अपनी परिभाषा, कैसे उसे हम देख सकते हैं, उस राष्ट्रवाद को हम कैसे जान सकते हैं। नंबर दो पर है राष्ट्रवाद के प्रकार। राष्ट्रवाद के प्रकारों की बहुत ज्यादा चर्चा नहीं हुई है और जो चर्चा हुई है वो एक पीछे की दिशा में छूट गई है, जब राष्ट्रवाद का बहुत ज्यादा बोलबाल था और उस बोलबाला पर जिस तरह का राष्ट्रवाद के प्रकार निर्धारित किए गए हैं, वो तीन चार प्रकार निर्धारित किए गए थे। लेकिन वर्तमान समय में हमारी जो दो शताब्दी गुजरी है, इन दो शताब्दियों में भी कई प्रकार उभर कर आए, क्योंकि लोगों की वैचारिक क्रांति का जरिया इंटरनेट, सोशल मीडिया और जितना भी तरह का समाचार मीडिया है, फिल्में हैं, गाने हैं या अन्य प्रकार के जितने टूल्स हैं, समाचार पत्र हैं, उनसे राष्ट्रवाद का संपूर्ण रूप बदला है, उसका चेहरा बदला है। कहीं तो वो चेहरा विकृत हुआ है, कहीं पर उस चेहरे पे कई शल मौजूद हैं और कहीं पर वह चेहरा कहीं झुलस गया है। अब मुस्कान राष्ट्रवाद के चेहरे पर अब मुस्कान बहुत कम खिलती हुई दिखाई देती है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। नंबर तीन पर है हिंदी साहित्य में राष्ट्रवाद। हिंदी साहित्यकार हुए हैं, ज्यादातर साहित्यकारों ने अपनी बात कविता में रखी है और ज्यादातर राष्ट्रवाद कविताओं में झलका है। कम ही ऐसे उपन्यास और कहानियां हैं जिनमें राष्ट्रवाद की चर्चा की गई हो और उसके संदर्भ में भी हम बात करेंगे कि कहां राष्ट्रवाद कैसा है, किस साहित्यकार ने कैसा राष्ट्रवाद स्वीकार किया और किस काव्यधारा में राष्ट्रवाद कमजोर है और किस काव्यधारा में प्रबल रूप से राष्ट्रवाद की अभिव्यक्ति हुई है। नंबर चार पर है भारतीय मीडिया में राष्ट्रवाद। ये एक विवादित विषय है, ये एक विवादित बात होगी यहाँ कि भारतीय मीडिया जिसका झुकाव अब दक्षिण पंथ की ओर है, वो किस प्रकार से अपनी मीडिया में चालबाजियां कर रहा है, राष्ट्रवाद के नाम पर क्या सेक रहा है, क्या भून रहा है और क्या प्रस्तुत कर रहा है, कितना उजला पक्ष है उसका और कितना स्याह पक्ष है, इसके विषय में हम बात करेंगे। नेक्स्ट, यहां अब हमारा मूल वक्तव्य शुरू होता है, राष्ट्रवाद क्या है।
सिंपल सी बात है, राष्ट्र यानी हम जो भौगोलिक सीमाओं में रह रहे हैं, उस भौगोलिक सीमाएं जो हमारी निर्धारित की गई हैं, अब अंतरराष्ट्रीय कानून द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात जब यूएनओ बना, अंतरराष्ट्रीय जो समुदाय विकसित हुआ, उस अंतरराष्ट्रीय समुदाय में यूएनओ आया, यूएनओ और आस पड़ोस की जो राज्य की सीमाएं, देशों की सीमाएं हैं, उन देशों की सीमाओं से मिलकर सीमाएं निर्धारित हुई हैं, संधियां हुई हैं, संधियों पर हस्ताक्षर हुए हैं और उसे प्रिजर्व कर दिया गया, रख दिया है। लेकिन कुछ कुछ सीमाएं अब भी ऐसी हैं जिनमें विवाद मौजूद है, चाहे वो नेपाल की सीमा हो, चाहे वो पाकिस्तान की सीमा हो, चाहे वो सीमा चीन की हो, चाहे वो श्रीलंका की हो, तिब्बत की हो, बंगाल की हो, ये सारी सीमाएं एक दूसरे को छूती हैं। और जो हमारे अफगानिस्तान और आसपास के जो 7-8 राष्ट्र हैं, उन राष्ट्रों में जो सीमाएं निर्धारित की गई हैं, वो सीमाओं के भीतर जब हमारा देश का जो नक्शा बनता है वो ही हमारा राष्ट्र है। और राष्ट्र केवल भौतिक संपदा, भौगोलिक भूमि नहीं होता है। अगर कोई ये सोचे कि राष्ट्र केवल भौतिक संपदा, भौगोलिक भूमि, यहाँ की जो यहाँ की जमीन है और यहाँ से संबंधित जो सीधी दिशा में या वायु की दिशा में या जल की दिशा में जो निर्धारित की गई सीमाएं हैं, वही हमारा राष्ट्र। राष्ट्र केवल भौतिक संपदा से नहीं बनता है, भौगोलिक सीमाओं से नहीं बनता है, राष्ट्र उसके निवासियों से बनता है। इसलिए राष्ट्र का जो राष्ट्र जो शब्द है, उस शब्द का सीधा सीधा अर्थ है वहां के निवासी, वहां की संपत्ति, वहां की भौगोलिक सीमाएं और उसमें बसने वाले लोगों के अधिकार, उनके कर्तव्य और वहां का जो संपूर्ण कानून है वह। इसके साथ एक शब्द जुड़ जाता है, वाद। वाद का मतलब वैचारिकता। वैचारिकता, हम अलग अलग विचारों से ग्रसित हैं, अलग अलग विचारधाराएं आई हैं। वाद शब्द भी एक विचारधारा से उत्पन्न पीछे प्रत्यय के रूप में लगाया गया है। और ये जो राष्ट्रवाद का जो उभार है, वो राष्ट्रवाद का उभार हमें 17वीं-18वीं शताब्दी में यूरोप में देखने को मिलता है, जहां से औद्योगिक क्रांति चलकर पूरे यूरोप में फैली, बाद में वो अन्य खंडों में गई और उसने उपनिवेश बनाना शुरू करे। ये राष्ट्रवाद की एक चरम स्थिति थी जिसने साम्राज्यवाद का रूप लिया और साम्राज्यवाद के तहत उसने अन्य देशों को उपनिवेश बनाना शुरू किया, वहां की संपदा पर अपना अधिकार जताना शुरू किया, वहां के लोगों के जीवन पर अपना अधिकार जताना शुरू किया और संपूर्ण रूप में जब कब्जा कर लिया तो कई राष्ट्रों में उपनिवेश उनके बन गए और उसमें से एक उपनिवेश हम भी थे। तो जो उपनिवेशिक साम्राज्यवादी की जो नीतियां थी, वो नीतियां जब राष्ट्रवाद ने अपने कदम बढ़ाए और वो विकृत दिशा में आगे बढ़ता चला गया, तो उस राष्ट्रवाद ने साम्राज्यवाद को पैदा किया और साम्राज्यवाद की घोर विकृति ने हमें प्रथम विश्वयुद्ध और द्वितीय विश्वयुद्ध दिए। उन दो विश्वयुद्धों ने जितना विश्व का नुकसान किया, इतना शायद अभी वर्तमान में भी नहीं हो रहा है, जिस काल में हम बैठे हुए हैं इसमें भी नहीं हो रहा है। क्योंकि युद्ध किसी भी जाति, किसी भी समुदाय, किसी भी राष्ट्र के लिए खतरनाक ही नहीं, बल्कि वो सदियों तक नासूर बनकर रहने वाला है। जापान इसका उदाहरण आज भी है, आप देख सकते हैं। तो ये जो राष्ट्रवाद है, ये राष्ट्रवाद पश्चिम से आयातित है और पश्चिम में जिस प्रकार की राष्ट्रवादी भावना ने जन्म लिया, वो एक नई राष्ट्रवादी भावना थी जो हमारे प्राचीन भारत की राष्ट्रीय भावना या राष्ट्रवाद से अलग रही। प्राचीन भारत का जो राष्ट्रवाद है वो राज्यों की सीमाओं तक ही सीमित है। आपस में राजा लड़ रहे हैं,
आपस में जो युद्ध हैं वो युद्ध आपस में हो रहे हैं और उन युद्धों में निरंतर क्षतियां हो रही हैं, लोगों का जीवन जा रहा है और जीवन जाने के साथ साथ जो पड़ोस के राज्य हैं या पड़ोस के दूसरे देश हैं वो घात लगाते हैं कि कैसे इस देश में अंदर आया जाए और फिर अपना साम्राज्य बढ़ाया जाए। तो पश्चिम का राष्ट्रवाद अलग है, भारत का राष्ट्रवाद अलग है, दोनों में बारीक सा अंतर है। हमारे यहाँ राष्ट्रवाद की पैदाइश, राष्ट्रवाद शब्द का की शुरुआत अंग्रेजों के आने के बाद होती है, औद्योगिक क्रांति के बाद होती है, जब हम कुल मिलाकर हम गुलाम बन जाते हैं, उपनिवेशवादी बन जाते हैं, उस उपनिवेशवादी संस्कृति में जब आ जाते हैं तो राष्ट्रवाद हमारा हमारे यहाँ आ जाता है और हम इस राष्ट्रवाद से परिचित होते हैं। मेरा पटेल साहब से एक निवेदन है कि पटेल साहब जो प्रतिभागी जो हैं वो मैसेज कर रहे हैं, थोड़ा मैसेज को रोक देंगे तो थोड़ा सा बढ़िया होगा। वजह उसकी यहाँ जो स्लाइड है वो मेरे को ठीक से दिख नहीं पाती, तो थोड़ा सा मैसेज पे थोड़ा सा ध्यान दे, आपको कष्ट होगा। तो जो राष्ट्रवाद है वो राष्ट्रवाद हमें पश्चिम से आयातित है और भारत में उसकी स्थापना आजादी के समय होती है और आजादी के समय हमें समझ आता है कि हमारा राष्ट्रवाद क्या है, हम राष्ट्रवाद से कैसे जूझ रहे हैं, राष्ट्रवाद होता क्या है, नेशनलिज्म होता क्या है, नेशन नेशनल नेशनलिज्म, राष्ट्र राष्ट्रीयता और राष्ट्रवाद, ये निकटवर्ती शब्द हैं। इन शब्दों में जाने से कोई अर्थ नहीं है, हम सब जानते हैं इसके बारे में, लेकिन पहले पहल भारतीयों का जो परिचय हुआ वो राष्ट्रवाद का इसी संदर्भ में हुआ, जब हम उपनिवेश में ग्रसित हो गए और हम गुलाम हो गए। अब आपको यहाँ पर एक बात और भी स्पष्ट होना चाहिए कि वर्तमान समय में जहां से जो राष्ट्रवाद शुरू हुआ था, जो राष्ट्रवाद शब्द उपजा था और बड़े भयानक तरीके से उसने सबको ग्रसित कर लिया और राष्ट्रों पर अपना अधिकार जमा लिया और अधिकार जमाने के पश्चात उसने पूरा सबको आर्थिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, शैक्षिक रूप से, औद्योगिक रूप से या हम ग्रामीण सभ्यता संस्कृति के रूप में जो है उसको निचोड़ दिया। और जिस तरह से जो निचोड़ा, उस निचोड़ने में जो लहू बाहर आया वो काला ही लहू बाहर आया। तो जो जो राष्ट्रवाद था, जो पश्चिम का राष्ट्रवाद था, 17वीं-18वीं शताब्दी में पैदा हुआ राष्ट्रवाद था, आज वही राष्ट्रवाद वहां पर एक बहुत बुरी अवस्था के रूप में देखा जा रहा है। वहां पर राष्ट्रवाद को नकार दिया गया है। आज वहां पर कोई नेशनलिज्म की बात करता है तो उसको एक अलग दृष्टि से लोग देखते हैं। तो आज यूरोप में राष्ट्रवाद नाम की जो चीज है वो राष्ट्रवाद नाम की चीज नकार दी गई है। अब एक नई संस्कृति, नई सभ्यता का वहां पर विचार चल रहा है जिसमें वैश्विक सभ्यता की बात देखी जा रही है कि संपूर्ण विश्व एक हो लेकिन सब राष्ट्रों के स्वतंत्र अस्तित्व हो और एक हम नया ऐसा वैश्विक सामुदायिक विकास करें जिसके माध्यम से हम आर्थिक उन्नति कर सकें, हम पर्यावरण से लड़ सकें, हम आम आदमी की जो जीवन है वो जीवन को कैसे उच्चतर बना सके हैं, इस बारे में विचारधाराएं अलग अलग जो संस्थाएं हैं, व्यक्ति हैं, उनकी अलग अलग और विचारधाराएं हैं, गुट हैं, उन गुटों की अलग अलग विचारधाराएं इसमें सक्रिय हैं। जो आज हमारे राष्ट्रवाद है, जो आज हम राष्ट्रवाद देख रहे हैं वो राष्ट्रवाद तमाम तरह का जो राष्ट्रवाद है वो कुछ हद तक जो राष्ट्रवाद है वो कुछ हद तक मानवीय रक्षा, विकास और अस्तित्व की विचारधारा पर आधारित है, यह हम सब स्वीकार करते हैं। कोई भी देश का राष्ट्रवाद मानवीय रक्षा, विकास और अस्तित्व पर आधारित है, लेकिन जब मानवीय रक्षा, विचारधारा और विकास पर आधारित ना होकर जब राष्ट्रवाद जाति, भाषा या हमारे महापुरुषों की श्रेष्ठता, उनका गौरवगान या हमारे सांस्कृतिक उन्नयन की प्रतिष्ठा या हमारे सांस्कृतिक गौरव की रक्षा में प्रतिवाद में किया गया एक नकारात्मक प्रवाद वो हमें गलत दिशा में ले जाता है। इसलिए राष्ट्रवाद की भी अपनी सीमाएं हैं, राष्ट्रवाद का भी अपना एक नजरिया है, उसे वहीं तक सीमित होना चाहिए। उसकी जो
गति है वो गति वहीं जाकर थम जाना चाहिए जहां उसकी सीमाएं है। लेकिन जब इन सीमाओं को जब राष्ट्रवाद तोड़ता है, विकास की सीमा को राष्ट्रवाद तोड़ता है, रक्षा की सीमा को राष्ट्रवाद तोड़ता है, अस्तित्व को राष्ट्रवाद तोड़ता है और विचारधारा को राष्ट्रवाद तोड़ता है और फिर वो अपनी विचारधारा दूसरे पर थोपने लगता है, वहीं से सब गड़बड़ियां शुरू होती हैं और वहीं से विवाद शुरू होते हैं और वहीं से युद्ध शुरू होते हैं और एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के गौरव पूर्ण संस्कृति और उसके जो भाषा कल्चर को कभी स्वीकार नहीं करेगा, क्योंकि वो अपनी चीजों को बचाता है, अपनी संस्कृति को बचाता है, अपनी भाषा को बचाता है। इसलिए बेहद जरूरी हो जाता है कि राष्ट्रवाद की अपनी एक सीमाएं हैं, उन सीमाओं में रहना जरूरी है। राष्ट्रवाद भावनात्मक रूप में रह रहे समुदाय की एक आस्था रूप है। हम सभी राष्ट्रवादी हैं, ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो अपने राष्ट्र का भला नहीं करना चाहेगा। हम सभी राष्ट्रवादी हैं, हमारी विचारधारा राष्ट्रीय है, हम राष्ट्र के गौरव की बात करते हैं, करते रहेंगे और होती रहेगी। लेकिन जब राष्ट्र के निवासी अपनी ऐतिहासिक परंपरा को महत्व दें और दूसरों को महत्व ना दें, वहां थोड़ा सा हमें रुकना होगा। और जो ऐतिहासिक परंपरा है उस ऐतिहासिक परंपरा को समान रूप से हम माने, समान रूप से आदर्श रूप में देखने के पक्षपाती हों, जिसमें विभिन्न संस्कृतियां, विभिन्न भाषा, विभिन्न इतिहास, विभिन्न धर्म, विभिन्न विचारधाराएं, विभिन्न प्रकार के मत, विभिन्न प्रकार की जो भावनाएं हुए, विभिन्न प्रकार की जाति समुदाय के लोग, इन सब का जब एकीकरण होता है वो राष्ट्रवाद है। जाति समुदाय धर्म संप्रदाय की परिसीमा से मुक्त भावनात्मक विचारधारा जहां पर रहती है, जो गंगा जमुनी तहजीब का समर्थन करती है, जो सभी को लेकर चलती है, वो वास्तव में भावनात्मक राष्ट्रवाद है, वही वास्तव में राष्ट्रवाद है। अब हम भावना में बहकर, अलग तरह से भावना में बहकर चले जाए और हम अपनी चीजों को श्रेष्ठ बताएं और दूसरों को निम्न कोटि का बताएं, वह राष्ट्रवाद की एक दुर्गति है, वो वास्तव में राष्ट्रवाद नहीं। या तो वहां धर्मवाद होगा या सांप्रदायिकवाद होगा या अन्य विचारधारा, राजनीतिक विचारधारा से प्रेरित कोई उन्माद होगा, वही हो सकता है, इससे अधिक नहीं। इसलिए राष्ट्रवाद में जो लोग हैं वो अपने देश पर अभिमान करते हैं, उनसे सीधी जुड़ी हुई जो संस्कृति उस पर अभिमान करते हैं और अपनी अस्मिता से, अपनी अस्मिता को राष्ट्र से, अपने राष्ट्र की अस्मिता को अपने से ऊपर मानते हैं, वही उनका राष्ट्रवाद है। और इस राष्ट्रवाद में उस राष्ट्र के कानूनों को मानना जरूरी होता है और हर संभव हर जगह उसका पालन करना जरूरी होता है, जिसको हम टूटता हुआ देखते हैं। क्या उन लोगों को राष्ट्रवादी मानेंगे जो राष्ट्र के कानूनों को तोड़ते हैं, राष्ट्र के जो निर्धारित सामान्य से जो नियम है, सामान्य से जो कर्तव्य है, उन सामान्य से नियम और कर्तव्य को जो ब्रेकडाउन करते हैं, उनको क्या आप राष्ट्रवादी मानेंगे? केवल झंडा उठाकर राष्ट्रवादी होने के नारे दिखावा करना राष्ट्रवाद के अंतर्गत नहीं आता है। राष्ट्रवाद के अंतर्गत बहुत सारी चीजें आती हैं जिनमें आप अपनी ड्यूटी को कितनी मात्रा में निभाते हैं, चाहे वो सड़क पर चलने वाली बाएं हाथ की तरफ की ड्यूटी क्यों ना हो, चाहे वो थूकने की ड्यूटी सड़क पर ना थूकने की, सार्वजनिक स्थानों पर ना थूकने की ड्यूटी क्यों ना हो, चाहे वो देश की संपत्ति की रक्षा करने की ड्यूटी क्यों ना हो, क्या वे लोग राष्ट्रवादी कहलाएंगे? वे लोग राष्ट्रवादी कदापि नहीं कहलाएंगे, क्योंकि वो छोटे से सामान्य नियम को ही तोड़ रहे हैं। इसलिए जो राष्ट्रवाद है वो राष्ट्रवाद एक विशेष प्रकार का कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम में हम देशभक्ति की भावना को देखते हैं, राष्ट्र को सर्वोपरि मानते हैं, अपने परिवार समाज सबसे ऊंचा मानते हैं। वही एक कार्यक्रम है जो देशभक्ति की भावना, वो एक क्षेत्र है, उस क्षेत्र में हम जब उतरते हैं तो हम सिर्फ, हमारे सामने हमारा लक्ष्य राष्ट्र होता है और राष्ट्र के अलावा कुछ और नहीं होता है। हम साम्राज्यवाद को एक अभियान के तहत देखते हैं, कार्यक्रम के तहत देखते हैं, लेकिन राष्ट्रवाद को हम एक अभियान के तहत नहीं देखते। राष्ट्रवाद को हम केवल अपनी जातिगत सांस्कृतिक, अपनी जो
देश की संस्कृति है, उस संस्कृति को बचाने के लिए हम उसे देखेंगे और इस संस्कृति को बचाने के लिए किया गया प्रयास ही वास्तव में राष्ट्रवाद है। और इस राष्ट्रवाद से जब हम मुक्त होते हैं और हम अन्य राष्ट्रों की बात करने लगते हैं, वहां पर चाहे आर्थिक हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे ऐतिहासिक हो, उन सब में यदि विवाद होते हैं और कंट्रोवर्सी जहां पैदा होती है, उस कंट्रोवर्सी में जहां हमारा नुकसान होता है, हम प्रखर होकर ऊंचे आते हैं। लेकिन जब हम प्रखर होकर ऊंचे आते हैं तो हमें उन्मादी होकर ऊंचा नहीं आना चाहिए जो वर्तमान में हो रहा है। यदि उन्मादी होकर ऊंचे आएंगे तो वह राष्ट्रवाद नहीं, वो केवल एक बदले लेने की भावना है। बदला लेने की भावना और राष्ट्रवाद में काफी बड़ा अंतर है। जो व्यक्ति बदला लेने की भावना से ग्रसित है, जो पूर्व में किए गए कृत्यों को आज चुकाना चाहता है, जो पूर्व पीढ़ी थी उस पूर्व पीढ़ी के बजाय इस पीढ़ी की जाति, नागरिक लोगों, नागरिकता को और नागरिकों को जो खतरे में डालता है, उस खतरे में डालने वाला व्यक्ति फिर राष्ट्रवादी नहीं होता है। वो राष्ट्रवादी ना होकर या तो किसी पार्टी के एजेंडे पर चलता है या वो सांप्रदायिक दृष्टि। राष्ट्रवाद कभी भी सांप्रदायिक दृष्टि को आगे नहीं रखता है। राष्ट्रवाद समन्वय की भावना को लेकर चलता है। राष्ट्रवाद एक दूसरे से मिलकर विकास की गति को तय करता है। राष्ट्रवाद आपस में आपसी संस्कृति को सम्मान करना सिखाता है। राष्ट्रवाद बड़े छोटे की भावना करना भी मिटाता है। राष्ट्रवाद समानता की दृष्टि की बात करता है। जहां हम राजनीतिक दृष्टि से असमान हो जाए, जहां हम संप्रदाय और धर्म की दृष्टि से असमान हो जाए, जहां हम वैचारिक रूप से असमान हो जाए और विरोधी बनकर उभरने लगे और दूसरी जाति, समुदाय इत्यादि को हम अलग नजरिए से देखने लगे, तो फिर वह राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद नहीं है। गांधी जी का राष्ट्रवाद इस संदर्भ में अलग राष्ट्रवाद है। गांधी जी कहते हैं कि माय नेशनलिज्म इज ब्रॉड एज माय स्वदेशी। आपके स्वदेशी राष्ट्रवाद और उनका नेशनलिज्म बड़ा है, उनकी दृष्टि बड़ी है, उनकी दृष्टि वैश्विक दृष्टि है, वो विश्व तक जाते हैं। आई वांट इंडियाज राइज सो दैट द होल वर्ल्ड माय बेनिफिट। तो वो कहां पहुंच रहे हैं? वो राष्ट्र की सीमाओं से ना पहुंचकर वो पहुंच रहे हैं उस जगह जहां पर वैश्विक राष्ट्रवाद की बात की जा रही। गांधी जी ये बात कम से कम 30-35 के दशक में कह गए, 30-35 के समय की ये बात है, और उस समय में महात्मा गांधी का इस तरह की विचारधारा थी। नेक्स्ट, अगला चिराग जी। राष्ट्रवाद का स्वरूप पर हम बात कर रहे थे, राष्ट्रवाद का स्वरूप आपके सामने है। मैं अब इसे सिर्फ यहां थोड़ा सा आपके सामने टिप्पणी के रूप में पढ़ना चाहूंगा, हम विस्तार में नहीं जाएंगे। दूसरी जो मीडिया उसके बारे में भी हमें बात करना है। राष्ट्रवाद लोगों के अभिमान और अस्तित्व से जुड़ा हुआ है, नंबर एक बात। दूसरी, अपनी विभिन्न अस्मिताओं के ऊपर राष्ट्र के प्रति निष्ठा को महत्व दे, यह स्वतः निश्चित होता है कि राष्ट्रवाद के कानूनों विश्वास करेंगे, उनका पालन हर संभव परिस्थितियों में करेंगे। राष्ट्रवाद के संबंध में सत्य है कि प्रत्येक राष्ट्र अपने राष्ट्र के लिए राष्ट्रवादी जैसी धारणा होनी चाहिए, लेकिन राष्ट्रवाद के तहत स्वतंत्र प्रतिभाओं का विकास अवरुद्ध होता है जो मानवीय समाज को बेहतर बनाने में काम रखते हुए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रयास करते हैं। बात सही है, यहाँ पर हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि जो स्वतंत्र प्रतिभाएं हैं वो स्वतंत्र प्रतिभाओं पर अंकुश लगता है जैसे आज लगता है। स्वतंत्र प्रतिभाओं को विकास करने का अवसर राष्ट्रवाद में नहीं मिलता है, वजह उसकी है वो स्वतंत्र रूप से अपने वैचारिक प्रतिबद्धताओं से जुड़े होते हैं, इसलिए उनके वैचारिक प्रतिबद्धताओं को लक्ष्य पर पहुंचाने के लिए कभी कभी वो कानूनों को तोड़ने का भी काम करते हैं, इसलिए उनको अवसर कम मिलते हैं। जब किसी राष्ट्र को राष्ट्रवाद के नाम पर मोहांध हो जाए और उसे अभिमान हो जाए कि उसकी जाति मान्यता है, संस्कृति श्रेष्ठ है, तो अवश्य वो विकृत होते हुए साम्राज्यवाद की ओर अग्रसर हो जाता है। फांसीवादी शक्तियों का जब प्रचंड रूप अपनी शक्ति को प्रमुख मानते हुए दूसरे को
अपने अधीन करने के लिए शक्ति का सहारा ले वो साम्राज्यवाद की श्रेणी में चला जाता है, चाहे वो वैश्विक समुदाय की बात हो चाहे हमारे ही देश की समुदाय की बात हो। हमारे देश में ही जब हम एक समुदाय दूसरे समुदाय पर अपनी मान्यताएं थोपने लगता है और उसे वैसा करने के लिए बाध्य करता है तो फिर वो राष्ट्रवाद नहीं बचता है, वो एक हिंसा और फांसीवादी विचारधारा बचती है। नेक्स्ट, अगली स्लाइड। यहाँ पर हम थोड़ी से राष्ट्रवाद के प्रकार के बारे में बात करेंगे। राष्ट्रवाद समावेशी राष्ट्रवाद, समावेशी राष्ट्रवाद से मतलब है ऐसा राष्ट्रवाद जिसके अंतर्गत सभी प्रकार की जातियां, सभी प्रकार के धर्म, सभी प्रकार की जो मान्यताएं हैं, संस्कृति हैं, भाषाएं हैं, इतिहास है, मिथक है, पुराख्यान है, उन समस्त प्रकार के जो कलेवर हैं उन कलेवरों के स्तर श्रेणियां सभी को मिलाकर जब हम एक विचारधारा के बनते हैं और सभी की विशेषताओं को, सभी की संस्कृतियों को, सभी के धर्म, सभी के संप्रदायों को जब हम लेते हैं, वहां पर सभी को सम्मान करना सिखाते हैं, वो समावेशी राष्ट्रवाद कहलाता है। दूसरा राष्ट्रवाद होता है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद। एक कोई धर्म की सत्ता हो राष्ट्र में, उस धर्म का प्रमुख वाद हो या वो उस धर्म से ही संबंधित हो, जैसे बहुत सारी इस्लामिक कंट्रियां, बहुत सारी जो कंट्रियां हैं बौद्धिस्ट कंट्री, या बहुत सारी जो कंट्रियां हैं, जो देश हैं, वो जो कैथोलिक हैं, वो क्रिश्चियन, जितने भी लोग हैं जो उसी मान्यता को अपने धर्म में मानते हैं, लेकिन वो धर्म निरपेक्ष, वो अन्य धर्मों के भी अस्तित्व को स्वीकार करते हैं, उनकी संस्कृति को स्वीकार करते हैं, उनकी भाषा, उनकी नस्ल और उनके तमाम तरह के इतिहास को स्वीकार करते हैं और सम्मान करना सिखाते हैं, वो कोई भेदभाव नहीं करते हैं, वहां धर्म निरपेक्ष राष्ट्रवाद होता है। एक है वैश्विक राष्ट्रवाद, जो हमने गांधी जी की बात करी, गांधी जी ने 30-35 के समय ही वैश्विक राष्ट्रवाद की बात करी थी और आज इस राष्ट्रवाद की बेहद जरूरत है। यदि वैश्विक राष्ट्रवाद नहीं बनाया गया तो हम आपस में लड़ लड़कर ही खत्म हो जाएंगे और एक राज्य दूसरे राज्य पर आर्थिक बोझ डालेगा जब युद्ध हो जाए। दूसरा साम्राज्यवादी राष्ट्रवाद, ये साम्राज्यवादी राष्ट्रवाद का चेहरा एक प्रकार का नहीं है, इसमें कई स्तर, कई श्रेणियां, कई आयाम और कई प्रकार के हम क्षेत्र देख सकते हैं जिसमें साम्राज्यवादी शक्तियां प्रभावी रहती हैं, प्रबल रहती हैं, और उन प्रभावी प्रबल शक्तियों में सबसे महत्वपूर्ण है आर्थिक शक्ति। जिसके पास आज आर्थिक शक्ति है वो आर्थिक शक्ति का इस्तेमाल करके बाजार ढूंढता है, बाजार ढूंढने के बाद अपने ग्राहक बनाता है, ग्राहक बनाने के बाद अपना माल दूसरे देश में बेचता है और वहां की करेंसी को अपने घर मंगाता है, अपने राष्ट्र में मंगाता है, ये उसका आर्थिक साम्राज्यवाद है। ये जो साम्राज्यवादी राष्ट्रवाद है, आज वैसा साम्राज्यवादी राष्ट्रवाद नहीं बचा जो ईस्ट इंडिया कंपनी या विक्टोरिया के शासन में। आज साम्राज्यवाद जहां जाकर टिका है, जिस धुरी पर जाकर टिका है, वो आर्थिक साम्राज्यवाद है। आज आर्थिक साम्राज्यवाद इतनी तेजी से फैल रहा है कि जितने भी राष्ट्र हैं वो एक दूसरे के सम्मुख आ गए हैं और ऐसे सम्मुख आ गए जैसे कोई दो नौके सामने आ रही हो। आज हम उस अवस्था पर पहुंच गए, आर्थिक राष्ट्रवाद के समय में उस अवस्था पर पहुंच गए जहां पर हम एक दूसरे को नोक दिखा रहे हैं, हम एक दूसरे को वो संकेत दे रहे हैं कि तुम्हारी आर्थिक शक्ति को हमें समाप्त कर दूंगा और मेरी आर्थिक शक्ति को तुम समाप्त नहीं कर सकते। ये एक आर्थिक शक्ति जो आज हम आर्थिक साम्राज्यवाद है, उस आर्थिक साम्राज्यवाद को हम साम्राज्यवादी राष्ट्रवाद कह सकते हैं। दूसरा है राजनीतिक प्रेरित राष्ट्रवाद। ये एक छोटी कैटेगरी है जो किसी भी देश में और देश के अंदर ज्यादा फैली हुई होती है और सक्रिय होती है। ये जो सक्रियपन है राजनीतिक प्रेरित राष्ट्रवाद, ये बहुत खतरनाक होता है जो अपने ही देश के विभिन्न प्रकार की राजनीतिक पार्टियों से जुड़े हुए लोगों पर आक्रामक तरीके से हावी होता है और फिर वहां पर विवाद करता है, विवाद करने के बाद लहूलुहान करता है, हिंसा होती है, वैचारिक हिंसा, और वैचारिक हिंसा से फिर वो भौतिक हिंसा में बदल जाती है जिसमें आम आदमी मारा जाता है। एक होता है वैचारिक राष्ट्रवाद, वैचारिक राष्ट्रवाद और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद। वैचारिक राष्ट्रवाद और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद कई संस्थाओं ने अपना रखा है
और एक व्यापक कार्यक्रम बना रखा है, व्यापक योजना बना रखी है। वो अपने विचारों को फैलाना चाहते हैं, अपनी सांस्कृतिक दृष्टि को फैलाना चाहते हैं और उसके पीछे चाहे वो इस वैचारिक और सांस्कृतिक में संप्रदाय भी आ गया, धर्म भी आ गया और अन्य तरह की संस्कृतियों का जो मिलाप है, वो जो संस्कृतियां थी उन संस्कृति का प्रिजर्वेशन हो गया और उसको फिर से फैलाने का आइडिया आ गया। ये वैचारिक सांस्कृतिक राष्ट्रवाद होता है जो अपने ही देश के लोगों के लिए भी घातक होता है, दूसरे देश के लोगों के लिए भी घातक होता है। नेक्स्ट, साहित्य में राष्ट्रवाद, यहां पर भी आप एक कोलाज देख रहे हैं। उस कोलाज में हमने महात्मा गांधी, सरदार पटेल, मैथिलीशरण गुप्त, इकबाल, मुनव्वर राणा, कुलबर्गी और दिनकर जी और उर्दू के शायर और कन्नड़ के कवि, मराठी के कवि, सबको लिया, पंजाबी है, ये सब आप देख रहे हैं। सभी ने राष्ट्रवाद की बात करी है अपने अपने साहित्य में, अपने अपने तरीके से, अपनी अपनी विचारधारा और अपनी अपनी शैली में उन्होंने बात कही है। नेक्स्ट, यहाँ हम हिंदी की शुरुआत कर रहे हैं, हिंदी साहित्य में राष्ट्रवाद। हिंदी साहित्य में राष्ट्रवाद की यहाँ पर आपको कुछ चीजें देखने को मिलेंगी, वो है हिंदी साहित्य में राष्ट्रवाद, हिंदी साहित्य के भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग और समकालीन साहित्य। हम इनके अंतर्गत जो है वो बात करेंगे कि किस प्रकार से अलग अलग राष्ट्रवाद अलग अलग समय में आए। हिंदी साहित्य आप सब जानते हैं, उसके इतिहास में हम नहीं जाएंगे, ये वाद और वो वाद और इस तरह का ये आया, भारतीय द्विजुग जो आया, ये तो सब जानते हैं, इसमें कोई विशेष बात नहीं, और इसकी भाषा ऐसी थी और उसकी भाषा ऐसी थी, इसमें हमें नहीं जाना, हमें इसकी विचारधारा में जाना है। और कौन सी विचारधारा में जाना है, हमें जाना है इसकी राष्ट्रवादी विचारधारा के। तो सबसे पहले भारतीय द्विजुग आता है, आजादी के समय आता है, 1857 से आगे तक माना जाता है, 1900 तक माना जाता है, लगभग इस समय में जिस प्रकार का राष्ट्रवाद का चेहरा था, वो दो प्रकार का। एक तो हम उपनिवेश के अंतर्गत आ गए थे, उपनिवेशिक साम्राज्य में रह रहे थे और इसमें हमें किसी से भी विरोधी बात करने की स्वतंत्रता नहीं थी। तो विरोधी बात जो भारतेंदु मंडल है, उस भारतेंदु मंडल में विरोधी बात लोग नहीं करते हैं। पहले तो वो क्या करते हैं, मुस साम्राज्य की जो शक्तियां हैं, उन शक्तियों के द्वारा जो सुधारवादी कार्य, उन सुधारवादी कार्यों की वो तारीफ करते हैं। ये उनका एक चेहरा राष्ट्रवाद से संबंधित। दूसरा, जब उन्हें लगता है कि नहीं यार, ये तो हमारे लिए बहुत घातक सिद्ध हो रही है और हमें तो इनका विरोध करना चाहिए, जब भारतेंदु मंडल के लोग मिलते हैं, विचार विमर्श करते हैं, तो दूसरी तरफ दूसरा चेहरा बना लेते हैं। और वो चेहरा होता है कि जो उस समय में जो शक्तियां थी, उपनिवेशवाद की जो शक्तियां थी, उस शक्तियों को नकार देते हैं और फिर उनके विरोध में धीरे से खड़े हो जाते हैं और वो कहते हैं कि नहीं भाई, ये तो हम नहीं स्वीकार करेंगे और इस तरह की जो आपकी नीतियां हैं, उन नीतियों को हमारे नीतियों से मेल नहीं खाती, इसलिए हम तो आपका विरोध करेंगे। और यहीं से शुरू हो जाता है फिर भारत में हिंदी साहित्य के अंतर्गत राष्ट्रवाद, जिसमें भारतेंदु हरिश्चंद्र ने जो थे, उन्होंने समावेशी राष्ट्रवाद को स्वीकार किया। समावेशी राष्ट्रवाद की हमने पहले ही चर्चा कर ली कि सभी प्रकार के, सभी जाति, समुदाय, संस्कृति, भाषा भी, इतिहास, संस्कृतियों के जो अलग अलग आयाम है उनको लेकर चलना और उनकी अभिव्यक्ति समाज में देना और सभी को साथ में रखकर एकजुटता के साथ हमें अंग्रेजों का मुकाबला करना, ये भारतेंदु युग हमें सिखाता है। भारतेंदु युग में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने स्वयं कहा है, वो पुरुत्थानवाद के समर्थक थे, उनके पास पुरुत्थानवाद की जो दृष्टि थी वो थी, क्योंकि समाज जो हमारा था वो विभिन्न वर्गों, जाति, समुदाय इत्यादि में बटा हुआ था, भाषा में बटा हुआ था, नारियों की स्थिति बहुत खराब थी, हमारी आर्थिक स्थिति सही साठ नहीं थी। तो उन्होंने जो पुनरुत्थानवादी जो दृष्टि थी उसको लिया, और पुनरुत्थानवादी दृष्टि कहाँ से काम कर रही है, वो पहले की जो विवेकानंद है, आर्य समाज है, राजा राम मोहन राय है या अन्य जो उस समय में आए, उनकी जो नैतिक सुधारवादी जो दृष्टिकोण था, उस नैतिक सुधारवादी दृष्टिकोण से प्रेरित होते हैं और प्रेरित होने के बाद वो पुरुत्थानवाद की तरफ बढ़ते हैं और पुरुत्थानवाद की तरफ बढ़ते हुए वो धर्म और संस्कृति की भी वो बात करते हैं, उसको ऊंचा उठाने की बात करते हैं और देश की भी बात करते हैं।
उनका दो तरफा राष्ट्रवाद है। वो कहते हैं जहूं जू साचो निज कल्याण, सब सब मिली भारत संतान, जपो निरंतर एक जबान, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान। अब यहां आप देखिए, एक तरफ वो सबको मिला रहे हैं, दूसरी तरफ हिंदू हिंदी और हिंदुस्तान कर रहे हैं, जहां उनकी धार्मिक दृष्टि भी हावी है। अभी वो इतने क्लियर नहीं हो पाए जितने क्लियर उन्हें होना था, तो वो हिंदू धर्म की भी बात कर रहे हैं, हिंदुस्तान की भी बात कर रहे हैं और हिंदी की भी बात कर रहे हैं, अर्थात हिंदी की बात कर रहे हैं। वो दूसरी जबान से ज्यादा हिंदी को मान दे रहे हैं। अब यहां पर वो कह रहे हैं कि सबको मिलकर हमें सामना करना है, ये सभी भारत की संतान है। फिर वो आगे कहते हैं भाई हिंदू, तुम अपने मत मतांतरों का आग्रह छोड़ो, आपस में प्रेम बढ़ाओ, इस महामंत्र का जाप करो और जो हिंदुस्तान में रह रहे हैं, चाहे किसी जाति किसी रंग के क्यों ना वो हिंदू हैं, हिंदू की सहायता करो, बंगाली मराठा पंजाबी मद्रासी वैदिक जैन ब्राह्मणों मुसलमानों सब एक हाथ पकड़ो और कारीगिरी जिसे तुम्हें यहाँ पर बड़े तुम्हारा रुपया तुम्हारे ही देश में रहे वो करो। अब यहाँ एक तरफ वो एक विशेष जाति समुदाय को प्रेरित करके वहां जोड़ रहे हैं, दूसरा मुसलमानों को भी ले रहे हैं, तीसरा अन्य को भी ले रहे हैं, लेकिन उनका समावेशी राष्ट्रवाद ये दर्शा रहा है कि तुम्हें सबको मिलकर लड़ना होगा, अंग्रेजों से लड़ना होगा, तब जाकर आप इनसे मुक्ति पा सकते। उनकी बहुत सारी कविताओं में राष्ट्र की बात आई है, लेकिन वो सामाजिक और सांस्कृतिक रूप में ज्यादा प्रमुखता देते हैं। अभी वो विशुद्ध राष्ट्रवाद की तरफ नहीं आए, विशुद्ध राष्ट्रवाद की तरफ द्विवेदी वाले द्विवेदी युग के जितने भी साहित्यकार हैं वो आते हैं, खुलकर आते हैं, डरते भी नहीं, खुलकर आते हैं और खुलकर सारी बात करते हैं। और वो एक तरफ तो बिल्कुल अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े हो जाते हैं और उनकी अच्छी नीतियों को बुरा बोलते हैं, बुरी नीतियों को तो बुरा बोलते ही है। तो इस प्रकार का हम देख सकते हैं कि जो मैथिली शरण गुप्त है, वो मैथिली शरण गुप्त इस समय के प्रमुख राष्ट्रवादी, जिसे राष्ट्र कवि भी कहा जाता है, दिनकर को भी राष्ट्र कवि कहा जाता है, मखनलाल चतुर्वेदी को भी राष्ट्रवादी कहा जाता है, राष्ट्र कवि कहा जाता है, मैथिली शरण गुप्त जो लेकर आते हैं भारत भारती, भारत की वंदना करते हैं और अलग अलग तरह से करते हैं, अलग अलग स्तरों में करते हैं, अलग अलग खंडों में करते हैं, वो क्या कहते हैं, क्या सांप्रदायिक भेद से एक की मिट सकता है, अहो बनती नहीं क्या एक माला विविध सुमनों की, कहो। यहाँ पे भी समावेशी राष्ट्रवाद, विविध मालाओं से वो समाज को जोड़ना चाह रहे हैं और राष्ट्रवाद खड़ा करना चाह रहे हैं, उस राष्ट्रवाद का एक नया पोस्टर बनाना चाह रहे हैं जहां समावेशी राष्ट्रवाद। आगे वो कहते हैं हिंदू या मुसलमान नीच रहेगा फिर भी नीच। फिर आगे कहते हैं गुण मात्र छोड़ विदेशियों के, हम उन्हीं में से सन गए, कैसी नकल की वाह, हमने नक्काल पूरे बन गए। अब यहां पर उनकी जो दृष्टि है राष्ट्रवाद जो दर्शाने की दृष्टि है, जिस राष्ट्रवाद की बात करें वो राष्ट्रवाद अपनी संस्कृति को बचाना, अपने अस्तित्व की रक्षा करना, अपनी भाषा को बचाना, अपने इतिहास का पुनरावलोकन करना और पुनरोत्थानवादी दृष्टि से सामने आना, ये उनकी दृष्टि है। एक तरफ वो खुलकर विरोध करते हैं, दूसरी तरफ सामाजिक सांस्कृतिक ऐतिहासिक विरासत के अस्तित्व की बात करते हुए उसको बचाने की बात करते हैं और राष्ट्र को अभी पूर्ण रूप से स्वतंत्र कराने की बात नहीं कर रहे हैं। राष्ट्र को पूर्ण रूप से स्वतंत्र कराने की बात बाद में आती है, जब पूरा असहयोग आंदोलन आता है या जब राजनीतिक दृष्टि से जो विचारधारा पास होती है, जो बैठक होने के बाद के खिलाफत आंदोलन किया जाएगा या पूर्ण स्वराज की मांग है, जब पूर्ण स्वराज की मांग उठती है तो वो पूर्ण स्वराज की मांग भी कहां चली जाती है, इन राष्ट्रवादी जो साहित्यकार हैं इन साहित्यकारों के पास चली जाती है। जब राजनीतिक धरातल पर राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में जब ये भावना पास होती है या ये भावना निकल जाती है और ये इस भावना का संचार होता है और प्रस्ताव पास हो जाता है कि अभी हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, तो भी पूर्ण स्वराज की वो मांग करने लगते हैं। अर्थात भारतीय राष्ट्रवाद जो हिंदी साहित्य का राष्ट्रवाद है वो कहां सीधे सीधे जुड़ रहा है, वो जुड़ रहा है राजनीतिक प्रेरित विचारधारा से, राजनीतिक आंदोलनों से, राजनीतिक महापुरुषों से जुड़ रहा है और वहां से वो प्रेरणा ग्रहण करके अपनी रचनाओं में ला रहे हैं,
वो खुद प्रस्ताव नहीं पास करते, उनकी रचनाओं में कहीं प्रस्ताव पास नहीं है। जब प्रस्ताव पास होता है तो वो बात उनकी रचनाओं में आती है। आगे उनकी बहुत सारी पंक्तियां हैं भारत भारती की, और बहुत बहुत सारी मशहूर पंक्तियां जिन्हें आप भी जानते हैं कि भारत भारती में उन्होंने क्या कहा है। वो कहते हैं भारत भारती की ये पंक्तियां भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है, विद्या हमारी भी न तब तक काम में कुछ आएगी, अर्धांगनियों को भी सुशिक्षित दी न जब तक जाएगी, सर्वांग के बदले हुई यदि व्याधि पक्षपात पक्षघात की, तो भी क्या दुर्बल व्याकुल रहेगी बात की। ऐसी बहुत सारी पंक्तियां हैं जिनमें सामाजिक उत्थान नारियों की जो दशा है उसको सुधारने की बात, शिक्षा की बात, अपने अस्तित्व की बात, संस्कृति और जबानों की जो हिंदी जो भाषा है उसके रक्षण की बात भी आती है, और उस सारी संस्कृति को समेटते हुए जो राष्ट्रवादी भावना है वो राष्ट्रवादी भावना हमें मैथिली शरण गुप्त में दिखाई देती है। आगे बहुत सारे जो साहित्यकार हुए हैं उन्होंने भी बहुत सारे राष्ट्रवाद की बात करी, लेकिन हम इसके पहले वैचारिक राष्ट्रवाद की भी बात करेंगे। रामविलास शर्मा से संबंधित भी हम बात करेंगे, क्योंकि उन्होंने भारतेंदु युग पर दो किताबें लिखी, वो बहुत जोरदार लिखी किताबें। भारतेंदु युग की भाषा और भारतेंदु युग से संबंधित जो किताब लिखी उनमें मैं रामविलास शर्मा की कुछ बात यहाँ आपको पढ़कर सुनना चाहता हूँ। गुप्त जी के संबंध में है, गुप्त जी की इस प्रस्तापन को विकसित करते हुए आलोचक रामविलास शर्मा ने एक भाषा एक जाति एक धर्म पर आधारित राष्ट्रवाद की पश्चिमी संकल्पना की धज्जियां उड़ाकर रख दी। उन्होंने अंग्रेजी राष्ट्रीयता की संकल्पना को प्रश्नगत करते हुए कहा है कि स्कॉटलैंड की भाषा स्कॉटिश और वेल्स की भाषा वेल्स है, इंग्लैंड की भाषा अंग्रेजी से भिन्न है, फिर भी स्कॉटलैंड और वेल्स की अंग्रेजी राष्ट्रीयता के अंतर्गत शामिल किया जाता है। इसी प्रकार स्कॉटलैंड और वेल्स के लोग धर्म से भिन्न धर्म अनुयायी हैं, जिसका अनुसरण इंग्लैंड में किया जाता है। इसी की पृष्ठभूमि उनका प्रश्न है कि अगर भिन्नताओं के बावजूद स्कॉटिश वेल्स अंग्रेजी राष्ट्रीयता से अभिन्न हो सकते हैं, तो भारत की विभिन्न भाषा भाषी विभिन्न जातियों से संबद्ध लोग विभिन्न धर्मों के अनुयायी भारतीय राष्ट्रीयता से अभिन्न क्यों नहीं हो सकते। स्पष्ट है कि रामविलास शर्मा ने भी एक भाषा एक जाति एक धर्म पर आधारित राष्ट्रवाद की संकल्पना को नकारते हुए भाषाई जाति धार्मिक विविधता का सामंजस्य की पड़ताल की। अर्थात यहाँ पर मैं जो आपसे आगे चर्चा कर रहा था, उससे पहले जो चर्चा कर रहा था उसमें आप मैथिली शरण गुप्त हो या भारतेंदु हरिश्चंद्र, वो सभी भाषाओं के सामंजस्य के विकास की बात नहीं कर रहे, वो सिर्फ हिंदी की ही बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर उनका जो राष्ट्रवाद है वो राष्ट्रवाद थोड़ा सा संकुचित हो जाता है, और वो उस वैश्विक सोच की तरफ नहीं पहुंच पाते जहां द्विवेद युग भी इसी प्रकार का है। द्विवेद युग में जितने भी द्विवेद युग के जो साहित्यकार हैं वो खुलकर सामने आते हैं, लेकिन फिर भी उनकी सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टि प्रमुख है, वो विशुद्ध रूप से वैश्विक राष्ट्रवाद की बात नहीं करते हैं, वो समावेशी राष्ट्रवाद की बात अवश्य करते हैं। अब हम जयशंकर प्रसाद के राष्ट्रवाद की बात करेंगे, हम छायावाद की थोड़ा छायावाद को भी हम टच करेंगे। छायावाद के राष्ट्रवाद के संबंध में बहुत सारे मत विभिन्न है, मेरा भी मत विभिन्न है, और छायावाद के समानांतर एक धारा चल रही थी जिसे हम मस्ती की जो काव्य धारा थी आलावाद चल रहा था, सांस्कृतिक दृष्टि से जो लिख रहे थे दिनकर लिख रहे थे, नवीन लिख रहे थे, सुभद्रा कुमारी चौहान लिख रही थी, चतुर्वेदी जी लिख रहे थे, और जितने भी जो लोग लिख रहे थे वो राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्य धारा पैरेलल चल रही थी। अब पैरेलल राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्य धारा कहाँ चल रही थी, वो चल रही थी राजनीतिक आंदोलनों को सक्रियता देने के लिए, नए मोड़ देने के लिए, उत्साह बढ़ाने के लिए, उनके बीच कूद जाने के लिए। माखनलाल चतुर्वेदी तो स्वयं जेल गए, सुभद्रा कुमारी चौहान बड़ी अच्छी उस समय में एक रचनाकार उभरती हैं जो राष्ट्रवाद से प्रेरित थी, माखनलाल चतुर्वेदी बहुत अच्छे रचनाकार रहे उस समय में, जो विशुद्ध रूप से जो लिख रहे थे वो राष्ट्रवाद को प्रेरित करके लिख रहे थे। लेकिन पैरेलल में जो छायावादी जो विचारधारा थी, छायावादी जो युग था, छायावादी युग में भी कवि जो लिख रहे थे वो वैयक्तिक स्वतंत्रता की बात कर रहे थे, वो उस स्वतंत्रता की बात नहीं कर रहे थे जिसे बाद में नामवर सिंह जी ने ये सिद्ध करने का प्रयास किया है
कि उनकी जो छायावादी भावना थी वो तत्कालीन राष्ट्रीय भावना से ही प्रेरित भावना थी और उसी से वो प्रेरणा ग्रहण करके उसी से संबंधित प्रबुद्ध शुद्ध भारती जो पंथ लिखते हैं, फिर चाहे वो प्रसाद जी के नाटकों की गीत क्यों ना हो और अलग तरह से बादल राग निराला की कविता क्यों ना, उसको जोड़ दिया गया राष्ट्रवाद से और वो विशुद्ध राष्ट्रवादी कविताएं नहीं कही जा सकती उस प्राकृतिक तत्व में, उसमें थोड़ा सा घोर निराशा है, उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिससे वो छायावादी जो जितने भी रचनाकार थे वो मुक्त नहीं हो पाए थे और अपने समय समाज की गतिविधि से अलग, राजनीतिक प्रेरित शक्तियों से अलग, स्वयं के अस्तित्व बनाने में, स्वयं का काव्य बनाने में लगे हुए थे और उन्होंने वैसा ही किया। बाद के आलोचकों ने उसे राष्ट्रीयता से जोड़ने का प्रयास किया और एक युग के परिप्रेक्ष्य में, एक युग के परिदृश्य में, आर्थिक सामाजिक राजनीतिक परिदृश्य से जोड़ते हुए उन्हें वो राष्ट्रीय काव्यधारा के साथ जोड़ दिया जाता। लेकिन इस समय में सबसे अधिक सक्रिय, सबसे अधिक जोरदार, सबसे अधिक प्रबल जो काव्यधारा थी वो काव्यधारा राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा थी। उसमें नवीन जी थे, उसमें माखनलाल जी थे, सुभद्रा कुमारी जी थी और तमाम तरह वो दिनकर जी थे और उनके साथ कई सारे ऐसे जो अनाम रह गए इतिहास में वो लोग थे, उन्होंने खूब राष्ट्र को संबंधित करके लिखा है। आप देखिए ना, जो दिनकर है उनके दिनकर का राष्ट्रवाद एक अलग प्रकार का राष्ट्रवाद है। वो जिस राष्ट्रवाद की बात करते हैं वो राष्ट्रवाद प्योर राष्ट्रवाद की बात करते हैं, लेकिन वो जब प्योर राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो कहीं कहीं अति भी कर जाते हैं। वो उनके अति को भी भूलना नहीं चाहिए। वो अति कहाँ कर जाते हैं? जब नेपाल में युद्ध होता है, जब चीन से युद्ध होता है, चीन से युद्ध होता है तो परशुराम की प्रतीक्षा लिख देते हैं। परशुराम की प्रतीक्षा जब वो लिखते हैं तो घोर क्रोध में लिखते हैं। अब कोई राष्ट्रवादी साहित्यकार घोर क्रोध में अगर लिखेगा तो उसका संतुलन तो बिगड़ नहीं है। कहीं आप परशुराम की प्रतीक्षा पूरी पड़ी है? उस पूरी परशुराम की प्रतीक्षा में कई कविताएं, कई जो खंड अलग अलग खंडों में आई है, चाहे वो गांधी की आग हो या बहुत सारी ज्वाला की बात करी है उन्होंने, अलग अलग खंड है, उन अलग अलग खंडों में आप पढ़िए, वो शांति की परिकल्पना को नकार देते हैं। मैं कहता हूं ये कौन सा राष्ट्रवाद होगा जो शांति की परिकल्पना को नकार दे? वो कहते हैं कि चकली और सूत से आजादी नहीं आई है, आजादी आएगी, हमें बदला लेना होगा तो हमें बंदूकें उठाना होगा। मेरा ये कहना है कि जिस तरह के राष्ट्रवाद की दिनकर जी बात कर रहे हैं वो क्रोधित राष्ट्रवाद है और वो क्रोध कहां जाकर ठहरता है? वो क्रोध उस समय की संसद पर जाकर है और उस समय की जो संसद है उस संसद में इस बात का निर्णय नहीं लिया जा रहा है कि युद्ध करें कि ना करें, हमारे पास इतनी आर्थिक संपदा नहीं है, हमारे देश में कंगाली हो जाएगी, बदहाली हो जाएगी, लोग भूखे मरने लगेंगे, हमारे पास पैसा कहां से आएगा? अभी तो हमारा देश राष्ट्र आजाद हुआ है, आजाद होने के बाद हमने लाखों रुपए हमने चुकाए हैं, करोड़ों रुपए हमने चुकाए हैं, चुकाने के बाद आज हमारी आर्थिक स्थिति इतनी ऐसी नहीं है कि हमें युद्ध के लिए ललकारा जाए। आज हमारे पास वो आयुध नहीं है, आज हमारे पास वो हथियार नहीं है, आज हमारे पास वो हेलीकॉप्टर, वो हवाई जहाज नहीं है जो आक्रमण कर सके। ऐसी सारी विचारधारा को लेकर संसद में घोर विचार विमर्श चल रहा था पंडित नेहरू और अन्य उनके जो सहयोगी थे उस समय में। यहां पर दिनकर जी नाराज हो जाते हैं और उस नाराजगी में वो जिस तरह की कविताएं लिखते हैं उसमें गांधीवाद को भी नकार देते हैं, उसमें शांति को भी नकार देते हैं, वहां सिर्फ वो बदला लेने की भावना से ग्रसित हो जाते हैं और जहां बदला लेने की भावना से ग्रसित व्यक्ति हो जाए, साहित्यकार हो जाए, फिर वो संतुलित साहित्य की रचना नहीं कर पाता है। इसलिए थोड़ा सा मेरा मत विभिन्न हो सकता है उनके राष्ट्रवाद से। बाद में जब वो दिनकर आगे चलकर जो संस्कृति के चार अध्याय लिखते हैं, वो संस्कृति के चार अध्याय में सामसिक संस्कृति की चेतना मौजूद, वो सामसिक संस्कृति को लेकर चलते हैं। उन्होंने संस्कृति को खंगाल दिया है, उनकी उनकी जो संस्कृति की चार अध्याय, वो चारों अध्याय ये दर्शाते हैं कि हमारा राष्ट्र किस प्लेटफॉर्म पर विकसित हो सकता है, किन लोगों को जोड़ा जा सकता है, किन जातियों का समावेश किया जा सकता है, किन धर्म संप्रदाय की इज्जत की जा सकती है और किन लोगों को जोड़कर हमें आगे बढ़ना है, इसकी वो बात करते हैं। और संस्कृति की चार अध्याय फिर उनकी जाकर एक संतुलित कृति आती है
और संतुलित कृति में जो उनकी विचारधारा है वो उन्हें फिर से राष्ट्रवादी होने का दावा पेश करती है। तो संस्कृति के लिए जब उन्होंने लिखा तो अलग बहुत, जब उनके जो हम पढ़ेंगे संस्कृति के चार अध्याय तो उसके अंदर बहुत सारे ऐसे सेंटेंस हैं जो राष्ट्रीयता की बात करते हैं। उसमें से एक सेंटेंस आपको एक वाक्य पढ़कर सुनाता हूँ। सभी देशों का स्वाधीन हो जाने के बाद भी राष्ट्रीयता अगर बनी रहे तो फिर विश्व बंधुत्व और विश्व शांति का सपना केवल सपना रह जाए। वो अपनी कृति में विश्व शांति की भी बात करते हैं और विश्व बंधुत्व की बात करते हैं, वैश्विक समुदाय के विकास की भी बात करते हैं, उसके सूत्रपात की भी बात करते हैं। तो यहाँ पर उनका जो जो जितना भी जो साम्राज्यवादी जो मानसिकता थी वो मानसिकता यहाँ देखने को नहीं मिलती। यहाँ पर जो सामाजिक सांस्कृतिक की चेतना है वो उनमें देखने को मिलती है। और उनका जो राष्ट्रवाद है वो राष्ट्रवाद खुला हुआ राष्ट्रवाद है, समावेशी राष्ट्रवाद है, और उनमें चलकर ही फिर वो वैसा राष्ट्रवाद विकसित करने की बात करते हैं जो सबको समानता दिला, वैसे राष्ट्रवाद की वो बात करते हैं। दिनकर जी ने राष्ट्रवाद के बारे में खूब लिखा है। एक मैं पढ़ना चाहूंगा दिनकर की, जो अनेकांतवादी दर्शन की बात करते हैं और उस समय में जो संस्कृति उसकी बात करते हैं और अनेकांतवादी दर्शन को वो फीड करना चाहते हैं, जो भारत है उस भारत के राष्ट्रवाद में फीड करना चाहते हैं। वो कहते हैं अनेकांतवादी वह है जो दूसरों के मतों को आदर से देखना और समझना चाहता है। अशोक और हर्ष के अनेकांतवादी थे जिन्होंने एक धर्म में दीक्षित होते हुए भी सभी धर्मों की सेवा की। अकबर अनेकांतवादी था क्योंकि वो सत्य के सहारे उसे किसी एक धर्म में दिखाई नहीं दिए संपूर्ण सत्य की खोज में आजीवन सभी धर्मों को टटोलता रहा। परमहंस रामकृष्ण अनेकांतवादी थे क्योंकि हिंदू होते हुए उन्होंने इस्लाम और ईसाइयत की साधना की बात की थी। और गांधी जी तो सारा जीवन ही अनेकांत का मुक्त अध्याय था। तो हम देखते हैं कि अनेकांतवादी की वो बात करते हैं और अनेकांतवादी होने के वो पक्षधर है। और आज की सत्ता में, आज के समय में, आज के परिप्रेक्ष्य में अनेकांतवादी अगर हम होंगे तो ही हमारा राष्ट्र विकास करेगा। अरे अगर हम एकांतवादी हो गए, एक भाषा, एक धर्म, एक जाति, एक संस्कृति, एक झंडा अगर हमने थोपने का प्रयास किया तो हम अपने ही देश में, हम अपने ही देश को आगजनी के हवाले कर देंगे। सभी धर्म, समुदाय, जाति इत्यादि को लेकर हम चलेंगे, भाषा संस्कृति को लेकर चलेंगे, एक दूसरे की बहुत इज्जत करेंगे, समन्वय से रहेंगे, मान सम्मान देंगे, प्यार करेंगे तो ही हमारा राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद कहलाएगा। वरना हम राष्ट्रवाद की जगह साम्राज्यवाद से भयानक हालत अपने ही देश में ले आए। आगे इसके बारे में चलते हैं हम। इसी समय में हम समकालीन साहित्य में भी हम राष्ट्रवाद देखते हैं। अब वैसा राष्ट्रवाद नहीं बचा समकालीन साहित्य में जैसा कि उस समय में जो रचा गया था। पटेल साहब, मैं एकदम फ्लो में हूं, अगर आपको समय बढ़ा हुआ लग रहा है तो उसको मेरे को बता देना कि अब सर आप रुकिए तो मैं रुक जाऊंगा। मैं अभी धारावाहिक भी जानते हैं। फिल्मों में, गीतों में राष्ट्रवाद, बहुत सारी फिल्में जब से फिल्म बनना शुरू हुई है उनमें जो राष्ट्रवाद था, चाहे वो कवि प्रदीप के द्वारा हो, चाहे बाद में और गीतकार है, साहिल लुधियानवी भी आए हैं, वो भी आए हैं, गुलजार भी आए हैं, ऐसे कई सारे जो जैसी भी फिल्म बनी उसमें जैसा भी जो सीन आया है उसके लिए वो वैसा लिखा गया है। बहुत सारे जो गीत हैं आज हम देख रहे हैं, आज मशहूर आज के समय का गीत है तेरी मिट्टी में मिल जाओ, केसरी फिल्म का बड़ा मशहूर हो रहा है और लोग बड़े पसंद कर रहे हैं। ए मेरे वतन के लोगों को जितना पसंद करा उसकी तो बात ही निराली, आज भी वो प्रासंगिक है और आज भी इतना करुणा देता है कि हमारी आंखों से आंसू आ जाते हैं। तो जो फिल्म गीत हैं उन फिल्म गीतों में हम बहुत ज्यादा नहीं जाएंगे कि मैं ये वाला गीत बताऊं आपको और आपको नहीं पता हो, सबको सब पता है कि कौन कौन सी फिल्म गीत है और उनमें कौन सी किस प्रकार की राष्ट्रीय भाव आई है और किस प्रकार का भाव आए। देशभक्ति फिल्में भी हमारे सामने मौजूद है, बहुत सारी उरी फिल्म अभी आई है, उसके पहले हकीकत फिल्म बहुत पहले बनी थी जो चाइना पे बनी थी जिसमें धर्मेंद्र थे, उन्होंने हकीकत में जो बताया गया था वो राष्ट्रवाद था। बाद में और फिल्में आई, चाहे वो आमिर खान की फिल्म हो, उस आमिर खान की फिल्म के अंतर्गत जिस तरह का उन्होंने राष्ट्रवाद बताया वो अलग प्रकार का राष्ट्रवाद है, भगत सिंह अलग प्रकार का है,
बॉर्डर अलग प्रकार के राष्ट्रवाद की बात करती है, जगदे इंडिया खेल और राष्ट्रवाद से संबंधित बात करता है, पूरी सीधे सीधे राष्ट्रवाद की बात करती है, सीमाओं की सुरक्षा की बात करती है, बॉर्डर इस प्रकार की फिल्म है। हाँ, इन फिल्मों में एक बहुत बेहतरीन फिल्म छूट जाती है आपसे, 1971 मनोज वाजपेयी की। मनोज वाजपेयी की 1971 देखिए, उसका फिल्मांकन, उसकी स्टोरी, उसकी डायलॉग डिलीवरी, उसका संपूर्ण ताना बाना इतना प्रेरित कर देने वाला है कि आपको अननोन स्टोरी पता भी नहीं होगी। जो पाकिस्तान में कैद कर लिए गए थे सैनिक, उन सैनिकों पर बनी हुई है और इतनी शानदार फिल्म है कि आपको देखना चाहिए। तो ऐसी बहुत सारी शहीद हैं और हकीकत, और ईस्ट इंडिया कंपनी की आमिर खान की बनी थी वो फिल्म, और तमाम तरह की फिल्म बनी, और उसमें बहुत सारे महेंद्र कुमार भी आए, या रहमान भी आए, प्रदीप भी आए, गुलजार भी आए, और इंदिवर भी आए, तमाम तरह के लोगों ने फिल्म गीत और फिल्म गाने लिखे हैं, और देशभक्ति से संबंधित बहुत सारे सीरियल भी आए हैं, चाहे वो नेहरू का सीरियल हो, भारत एक खोज हो, चाहे वो शाहरुख खान का सीरियल हो, चाहे आर्मी बेस्ड सीरियल हो, वो सारे देशभक्ति से प्रेरित धारावाहिक हमने देखे हैं। अब अलग बात है कि महाभारत और रामायण को देशभक्ति से प्रेरित माने, नहीं, महाभारत और रामायण मिथक संस्कृति इतिहास से संबंधित है, वो पुराने राष्ट्रवाद की बात करता है। आज के राष्ट्रवाद की बात अलग है, आज का राष्ट्रवाद आर्थिक बेस्ड है, इकोनॉमिक बेस्ड राष्ट्रवाद है, हमें नए राष्ट्रवाद की तरफ बढ़ गए हैं, और उस राष्ट्रवाद में हमें अपने देश की इकोनॉमी को कैसे मजबूत बनाना है, इस पर विचारधारा होना चाहिए, इस पर हमें केंद्रित होना चाहिए, इस दूरी पर आकर हमें खड़े होना चाहिए, ना कि हमें 500, 1000, 2000 साल पीछे जाना है। मेरा मत विभिन्न है। आगे हम भारतीय पत्रकारिता में राष्ट्रवाद की बात करें, भारतीय पत्रकारिता में जो राष्ट्रवाद आया है, उस राष्ट्रवाद से कौन नहीं वाकिफ है, हम भी वाकिफ है, आप भी वाकिफ है, अंतर इतना है, कुछ लोग मन पे महसूस करते हैं, जुबा पर नहीं लाते हैं। मैं जुबा पे लाता हूं, मन पे भी महसूस करता हूं। आपका जो आपके सामने परोसा जा रहा है, जिस मीडिया, जिस समाचार मीडिया के अंतर्गत, जिस भारतीय पत्रकारिता के अंतर्गत राष्ट्रवाद को परोसा जा रहा है, वो दो धड़े हैं। एक धड़ सरकार की डेस्क के साथ बैठी हुई है, दूसरी धड़ सरकार की डेस्क के सामने, वो पत्रकारिता के मूल्यों को बचाना चाहती है, ये पत्रकारिता को व्यवसायिकता से जोड़ना चाहती है। व्यवसायिकता से जोड़ने के साथ वो अपने सारे सामाजिक संबंध, व्यवसायिक संबंध, लाभ के संबंध सरकार के साथ बना लेंगे तो पत्रकारिता का तो हश्र खराब हो जाएगा। आप रविश को गालियां दीजिए, मुझे उससे कोई परहेज नहीं, जिसको गाली देना हो दिया करें, लेकिन रविश जिस तरह की पत्रकारिता कर रहे हैं तो उन्हें वैसे ही थोड़ी ना अवार्ड मिल जाता है। अब वो जो अवार्ड देने वाली संस्था है, उस अवार्ड देने वाली संस्था को भी कहते हैं कि ये तो विदेशी संस्था है और ये कुछ लेने देने के बाद कुछ हुआ होगा, और वो जो जूरी है वो जूरी हमारी थोड़ी, हमारे देश की थोड़ी, हमारे देश का अवार्ड देता तो हम मानते कि रविश इस लायक है। हम यहां भी सहमत है कि भाई रविश इस लायक नहीं है कि आपको आपके भारत से वो अवार्ड ले ले, वो तो इंटरनेशनल अवार्ड ले रहा है, आपको क्या तकलीफ हो रही है। मेरा ये कहना है पत्रकारिता के मूल्यों को बचाने के लिए जिस तरह की आवाज मीडिया को उठाना चाहिए, उस तरह की आवाज नहीं उठा रहा है, वो मिश्रित स्वर, सरकार मिश्रित स्वरों का उपयोग कर रहा है, उसकी उसकी गोखलाहट देखी जा सकती है, उसकी हिचकिचाहट देखी जा सकती है, वो बोलने में जिस तरह का अंतराल ले रहा है, वो बोलने में जिस तरह से जबान पीछे खींच रहा है, हलक में उतार रहा है, सही शब्द बाहर नहीं निकाल रहा है, इससे समझ में आता है भारतीय पत्रकारिता का ये जो तथाकथित युग है वो अंधकार का युग है। इस अंधकार में कुछ ही चैनल है जो दिए स्वरूप जल रहे हैं, वो दूसरे वाले दिए की बात नहीं कर रहा हूं, जो जलते हैं और जलाते रहते हैं। ये ऐसा दिया है, ये ऐसा ज्ञान का दिया है, ये ऐसा विरोध का दिया है जिसने पत्रकारिता के मूल्यों को बचाया है, उन लोगों से लड़ रहा है। एक पत्रकार या एक पत्रकार जो संस्था है या मीडिया हाउस है, वो उन लोगों से लड़ रही है, उस मीडिया हाउस से लड़ रही है
जो गलत तरह के राष्ट्रवाद को परोस रहा है। मैं चैनलों के नाम लेना नहीं चाहूंगा, चैनल आपके सामने, आप समझ सकते हैं कि किस राष्ट्रवाद की कहां बात की जा रही है और कौन विरोध में खड़ा हुआ है और कौन देशद्रोही राष्ट्रवादी और कौन राष्ट्रवादी पत्रकार है, कौन देशद्रोही पत्रकारिता कर रहा है और कौन राष्ट्रीय पत्रकारिता कर रहा है। इसके खेमे बढ़ चुके हैं और इस बीच में जो पिस रहा है वो अबोध आम आदमी जो इस चेहरे को नहीं जानता है, व्यवसायिकता के चेहरों को नहीं जानता है, लाभांश के चेहरों को नहीं जानता है, वो स्वार्थ के चेहरों को नहीं जानता है, इसमें आम आदमी पिस रहा है। और वो कौन आम आदमी है? वो आम आदमी है जो गांव में बैठा हुआ है, अंचलों में बैठा हुआ है, उसके पास ये सब न्यूज़ें पहुंच रही हैं, उसके पास जो चैनल पहुंच रहे हैं सुलभता के साथ, वो चैनल जहर पहुंचा रहे हैं। कोई भी चैनल कभी भी पेट्रोल की कीमत, अनाज की कीमत, किसानों की समस्या, इस पर बहुत ज्यादा डिबेट नहीं करा रही, वो डिबेट करा रही है जेएनयू पर, वो डिबेट करा रही है जितने भी जो संस्थान है, चाहे वो दिल्ली में जेएनयू हो, चाहे अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय हो, चाहे जामिया मिलिया हो, इन पर डिबेट करा रही है। वो कन्हैया की विचारधारा पर डिबेट करा रही है, कन्हैया बना राष्ट्रवाद, कन्हैया पर आक्षेप लगते हैं, कन्हैया आक्षेपों से मुक्त होता है और अभी उस पर और भी केस चल रहे हैं, ठीक है, वो उसका अपना राष्ट्रवाद, वो एक विशेष युवा वर्ग को प्रतिनिधित्व करता है और युवा वर्ग जो पढ़ा लिखा वर्ग है वो राष्ट्रवाद को उठाता है जेएनयू से, वो राष्ट्रवाद को उठाता है जामिया से, वो एएमयू से राष्ट्रवाद को उठाता है। राष्ट्रवाद को उठाने वाले लोग कौन है, कभी सोचा है आपने? राष्ट्रवाद को उठाने वाले लोग वो लोग हैं जो बेरोजगार हैं और जो शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, और कौन सी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं? वो उच्च संस्थानों में, देश की फर्स्ट सेकंड और थर्ड रैंकिंग संस्थानों में, फर्स्ट सेकंड और थर्ड रैंक के विश्वविद्यालयों में पढ़ने वाले वो व्यक्ति जिनका परसेंटेज हाई है, जो कंपटीशन से आ रहे हैं, जो एंट्रेंस टेस्ट से आ रहे हैं, एंट्रेंस टेस्ट के बाद एडमिशन मिल रहा है, वो राष्ट्रवाद की समझ रखते हैं, उस राष्ट्रवाद को वहां से उठाते हैं और राष्ट्रवाद को सामने लाते हैं, वो वहीं से चर्चाएं शुरू होती है राष्ट्रवाद की आज के समय। और आज का जो मीडिया है वहां से राष्ट्रवाद का सूत्र लेकर आता है, वो ताबीज लेकर आता है और उस ताबीज को खोल कर जब देखता है तो बताता है इसमें तो राष्ट्रद्रोही की इबारत लिखी हुई है, ये तो इसमें जो मंत्र लिखा हुआ है ये तो राष्ट्रद्रोह का मंत्र है। ऐसा नहीं है, वो जेएनयू, जामिया और एएमयू के बच्चे भी हमारे देश के बच्चे हैं जिन्होंने बड़े संस्थान में प्रवेश लिया है, वो भी इतनी सोच समझ और ज्ञान रखते हैं, उनका भी जो पूरा वैचारिक ढांचा है वो वैचारिक ढांचा राष्ट्रवादी ही वैचारिक ढांचा है, लेकिन एक विशेष दृष्टि के द्वारा उन्हें अराष्ट्रवादी या देशद्रोही करार देना मीडिया का काम हो चुका है। कुछ मीडिया इस तरह का काम करे जिसे नहीं करना चाहिए, उसकी पड़ताल करना चाहिए। एक तो उनकी रिसर्च टीम बहुत कमजोर है, जिसने राष्ट्रवाद पर ज्यादा काम नहीं किया, केवल चिल्ला चिल्ला कर किसी एक चीज को बता देना राष्ट्रवाद नहीं होता है। राफेल अभी आपके सामने आया, इसके पहले भी मीग आए थे ना, इसके पहले भी मीग आए, राफेल आपके सामने आया, राफेल का उत्सव मनाया गया, चीजों का उत्सव मनाना अब मीडिया ने सीख लिया है। जब मीडिया चीजों का उत्सव मनाने लगे तो समझ लीजिए आप गलत दिशा में बढ़ रहे हैं, आप गलत चीज देख रहे हैं, गलत चैनल को चुन लिया आपने। उत्सव की जगह हमें उन पर डिबेट कराना है जो हमें रोजमर्रा के जीवन की बात करते हैं, हमें उन चीजों की बात करना है जो महंगाई से संबंधित हो, जो हमारे आर्थिकता से केंद्रित हो। ये भारतीय पत्रकारिता ने जिस प्रकार का राष्ट्रवाद हमारे सामने लाकर जो छोटी छोटी जो चॉकलेट में हमने बांटा है हम उसका खाते हैं और आनंद लेते हैं, लेकिन ये नहीं सोचते हैं कि जो चॉकलेट को खा रहे हैं ये जो धीमा जहर हमारे भीतर उतर रहा है ये एक दिन घातक सिद्ध होगा। तो ये जितना भी जो मीडिया का राष्ट्रवाद है वो मीडिया का राष्ट्रवाद एक अलग प्रकार का एजेंडा के द्वारा चलाया हुआ राष्ट्रवाद है। अगली स्लाइड पटेल साहब, राष्ट्रवाद के सहारे समाचार मीडिया, अब राष्ट्रवाद के सहारे समाचार मीडिया हो गया, क्यों? उसने राष्ट्रवाद का ऐसा मजबूत पल्ला पकड़ा है कि वो अपनी टीआरपी बना लेता है, चार विरोधी गुट के, चार इस पक्ष के, चार इस राजनीतिक पार्टी के लोगों को बुलाया,
डिबेट करे, राष्ट्रवादी मीडिया ने राष्ट्रवाद पर अपना पूरा चैनल फोकस किया। अब उनसे वो कह रहे विवाद वाद विवाद करा रहे हैं, और वाद विवाद इतना गंदे तरीके से आगे बढ़ता जा रहा है जहां पर वाद ही वाद है, विवाद भी है, संवाद तो है ही नहीं। हमारा समाचार जो मीडिया है वो राष्ट्रवाद के सहारे जो अपने समाचार मीडिया चला रहा है उसमें संवाद का कोई स्थान नहीं है, वहां सिर्फ वाद है और विवाद है, कोई तीसरी चीज उभर कर सामने नहीं आती है। ये आप बारीकी से साथ देख सकते हैं। तो जो पत्रकारिता, जो भारतीय पत्रकारिता का जो राष्ट्रवाद है वो राष्ट्रवाद के सहारे समाचार मीडिया चल रहा है, और समाचार मीडिया का जो राष्ट्रवाद है वो एक एजेंडे के माध्यम से चल रहा है। एक अलग प्रकार की मीडिया हाउस की विचारधारा है जो अलग अलग लोगों से जुड़ी हुई है, उसके लाभांश जुड़े हुए, उसके अर्थ केंद्रित जो पूरा ताना बाना है, जो चमकते हुए स्क्रीन है, वो चमक के पीछे कलदार की चमक है, वो चमक को आप देख रहे हैं, और उस चमक में वो कालापन भर रहे हैं जहां पर समाचार मीडिया राष्ट्रवाद को इस तरह से प्रस्तुत कर रहा है जैसे वो राष्ट्रवाद खुद बना कर लेके आए, खुद रिसर्च करके आए। इसलिए मेरा मानना है राष्ट्रवाद के सहारे समाचार मीडिया है, और समाचार मीडिया का राष्ट्रवाद एक अलग प्रकार का उपजा हुआ राष्ट्रवाद है जो अपने तरीके से बिना रिसर्च के, बिना संतुलन के राष्ट्रवादी बहस कराता है, और उस बहस में निष्कर्ष में कुछ नहीं निकल कर आता है, केवल टीआरपी बटोरना आज के समय की पत्रकारिता का राष्ट्रवाद बन चुका है। अगला है कि वैचारिक विरोधों का राष्ट्रवाद और समाचार मीडिया। यहाँ पर वैचारिक विरोधों के राष्ट्रवाद को एक पूरे खांचे में फिट किया जाता है, और उस खांचे के दो टुकड़े कर दिए जाते हैं, एक वामपंथी विचारधारा, एक दक्षिणपंथी विचारधारा, और उन विचारधाराओं को आमने सामने लाकर लड़ाया जाता है। ये हमारा राष्ट्रवाद आज, हमारा इस प्रकार का राष्ट्रवाद जो पत्रकारिता लेकर आई, इस प्रकार का राष्ट्रवाद लेकर आई है। भारतीय राष्ट्रवाद बनाम सरकारवाद और समाचार मीडिया, आप भी इस चीज से वाकिफ है, मैं भी इस चीज से वाकिफ हूँ। भारतीय राष्ट्रवाद बनाम सरकारवाद, जो सरकारवाद है वही राष्ट्रवाद है। कुछ चैनल तो पूरे डिपेंड हो चुके हैं, जो सरकार है उस सरकार की गुणगान खूब किया जाए, और जो आलोचना का पक्ष है उसे गौण कर दिया जाए। मुख्य जो पक्ष है वो मुख्य पक्ष जो है वो गौण की जगह उसे विशेषताओं से भर दिया जाए, महत्व से भर दिया जाए, उपयोगिता से भर दिया जाए, योजनाओं को बहुत अधिक बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत कर दिया जाए। यानी कि मेरा मानना है कि आज की जो भारतीय जो कुछ चैनलों की जो राष्ट्रवादी जो चेहरा आया है वो जो विज्ञापन है वो विज्ञापन राष्ट्रवादी विज्ञापनों का चेहरा सामने है, वो राष्ट्रवादी विज्ञापन लेकर आ रहे हैं और सरकार का विज्ञापन लेकर आ रहे हैं। तो सरकार तो मेरा कोई सरकार से लेना देना है, सरकार से मेरी कोई दुश्मनी नहीं, मेरी उस चीज से विचारधारा से उस विचारधारा से मैं भिड़ जाना चाहता हूं, हम भिड़ जाना चाहते हैं जहां पर देश का विकास हो, जहां पर आम जनता का विकास हो। लेकिन भारतीय मीडिया देश का विकास, आम जनता के विकास की बात को छोड़कर दूसरी तरह की बहस में जब लग जाती है, तो वो राष्ट्रवाद का जब नाम देती है तो मुझे तकलीफ होती है, आपको तकलीफ होती है, सब लोगों को तकलीफ होती है। लेकिन कुछ लोगों को तकलीफ नहीं होती है क्योंकि उनको तकलीफ का एहसास ही नहीं है, उनका दिमाग, उनका दिल सुन्न हो चुका है। समाचार मीडिया का गुट विभाजन, आप इसमें बात में कर चुका हूं, समाचार विभाजन, समाचार मीडिया का गुट विभाजन लगातार हो चुका है, और समाचार मीडिया गुट विभाजन में बढ़ चुकी है, दक्षिणपंथी और वामपंथी। अगला पटेल साहब, सोशल मीडिया की हम बात करेंगे अगली बार स्लाइड में। जो सोशल मीडिया है वो सोशल मीडिया इसका भी अगले ले लीजिए, क्योंकि ये तो एक कोलाज है, इस कोलाज में हम सब समझते हैं, दिन रात हमारे सामने है। एक और नेक्स्ट ले लीजिए, बस ये लीजिए। सोशल मीडिया की बात करेंगे हम। सोशल मीडिया एक बहुत खतरनाक टूल है आपके हाथ, ये जो आपका मोबाइल है ना, ये एक खतरनाक टूल है। उस जैसे अभी लेबनान में जो भयंकर विस्फोट हुआ ना, ये उस विस्फोट के अंतर्गत इसे शामिल कर लीजिए। विस्फोट तो होगा नहीं लेकिन वैचारिक विस्फोट जरूर हो जाएगा। ये जो सोशल मीडिया और राष्ट्रवाद है, ये सोशल मीडिया राष्ट्रवाद, राष्ट्रवादी एजेंडा और सोशल मीडिया है, ये जो राष्ट्रवादी एजेंडा चलाया जा रहा है और उस पर जिस तरह की सोशल मीडिया काम कर रही है,
कुछ लोग बैठकर जिस तरह के जो फोटो, जिस तरह के स्लोगन, जिस तरह के चुटकुले, जिस तरह की हेट स्पीच की बात, हेट राइटिंग की बात की जा रही है, वो सोशल मीडिया पर एक विशेष विचारधारा के तहत, एजेंडे के तहत बैठकर बनाई जा रही है और उसका प्रसारण किया जा रहा है धड़ल्ले से ग्रुपों में, ग्रुपों से व्यक्ति तक, व्यक्ति से व्यक्ति के अंदर और अंदर से बहुत अंदर तक चला जाता है और ये राष्ट्रवादी एजेंडा वहां जाकर फीड हो जाता है जहां मतों का ध्रुवीकरण किया जाता है। पहली बात को दूसरी बात से जोड़ रहा हूं, सोशल मीडिया का मतों का ध्रुवीकरण और राष्ट्रवाद, ये मतों का ध्रुवीकरण किस माध्यम से होता है? मतों का ध्रुवीकरण अपने गुणगान करना, संस्कृति को उच्च दिखाना, एक ही संस्कृति को बढ़ावा देना, एक धर्म को बढ़ावा देना, एक विचारधारा को बढ़ावा देना, एक पार्टी की बात करना, इन सब के जब लिखित में वैचारिक रूप में SMS सामने आते हैं, कविताएं सामने आती हैं, साहित्य सामने आता है, लेख सामने आते हैं और फिर फोटो सामने आते हैं, क्लिप सामने आती है, वीडियो सामने आते हैं, वो सीधा जाकर बैठता है लोगों के दिलो दिमाग में और फिर उस तरह के दिलो दिमाग बन जाते हैं जो कच्ची उम्र के युवा हैं, 18 साल के, जो मतों के लायक हुए हैं, उनको इस तरह से ऐसा बना दिया जाता है जिसके माध्यम से वो वैसी ही विचारधारा के बन जाते हैं और फिर बाद में उस विचारधारा को क्रैक करना बड़ा मुश्किल होता है। और जब क्रैक करने जाते हैं, सच्चाई का मुख दिखाने जाते हैं, तो हमले होना शुरू होते हैं। इसलिए सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल किया जा रहा है वो राष्ट्रवाद के नाम पर मतों का ध्रुवीकरण है। इस मतों के ध्रुवीकरण से हर व्यक्ति को बचना चाहिए। एक बेहतरीन लोकतंत्र लाने के लिए, एक सफल लोकतंत्र लाने के लिए आपको अपने मत, अपनी वैचारिकता से काम लेना होगा, तब जाकर आप बेहतरीन, शानदार, सफल लोकतंत्र ला सकते हैं और तब जाकर लोकतंत्र की परिकल्पना अपने लक्ष्य तक पहुंच सकती है। संस्कृति श्रेष्ठता का प्रतिपादन और राष्ट्रवाद, सोशल मीडिया में संस्कृति की श्रेष्ठता की बातें की जा रही है। कई तरह के धर्मों की जो वीडियो है, जो धर्मों के अनुयायी है, उनकी जो स्पीचेस है, उन स्पीचेस, उन भाषणों को इधर से उधर, इधर से उधर, इधर से उधर भेजा जाता है, फिर उसके माध्यम से एक समुदाय विकसित किया जाता है, एक इस्लामिक समुदाय, एक हिंदू समुदाय, एक सिख समुदाय, एक ईसाई समुदाय, एक बौद्ध समुदाय, एक ये वाद, एक वो वाद। इस प्रकार के जब वाद सामने आते हैं, इस प्रकार की जब चीजें सामने आती हैं, तो फिर अलग अलग सांचों में लोग ढल जाते हैं और अलग अलग सांचों में आमने सामने खड़े जाते हैं और वहां से विरोधी राष्ट्रवाद को धक्का पहुंचता है और हमारा राष्ट्र तो कहीं और चला जाता है, राष्ट्रवाद तो कहीं और चला जाता है, फिर वो सांप्रदायिकता में बदल जाता है और जहां सांप्रदायिकता में बदल जाता है वहां राष्ट्र को खतरा उत्पन्न हो जाता है। और इस काम में सोशल मीडिया में ये काम किया जाता है। सांप्रदायिक नफरत का आधार हो राष्ट्रवाद, सांप्रदायिक नफरत फैलाओ, राष्ट्रवाद को सिद्ध करो। भाई क्या जरूरत है? अभी मैं कुछ सालों से देख रहा हूं अल्पसंख्यक समुदाय से उनका राष्ट्रवादी होना सबूत मांगा जा रहा है। भाई ये कहां तक ठीक है? अल्पसंख्यक समुदाय ने क्या भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में योगदान नहीं दिया है? बड़ा योगदान दिया है, बड़ी बड़ी फलक पर आए हैं, बड़े क्षेत्र से आए हैं और कई लोग जो जिनका नाम इतिहास तक में नहीं है, चुपचाप फांसी के फंदे पर झेल गए, चुपचाप सीनियों पर सीने पर गोली झेली, चुपचाप सीनों पर लाठियां खाली और मर गए, तो क्या अल्पसंख्यक समुदाय को अब इस समय में अपनी राष्ट्रवाद होने का, राष्ट्रवादी होने का सबूत पेश करना पड़ेगा? तो सांप्रदायिक नफरत फैलाकर इस तरह से दूसरे संप्रदाय को नीचा दिखाकर उसे अराष्ट्रवादी या गैर राष्ट्रवादी या देशद्रोही सिद्ध कर देना सोशल मीडिया में एजेंडे के तहत चल रहा है। एक अच्छा नागरिक अपने सोशल मीडिया को ठीक तरीके से, संतुलित रूप से इस्तेमाल करने के लिए बाध्य है और रहेगा। उसकी स्वतंत्रता है, एक अच्छे नागरिक के गुण है, एक अच्छे राष्ट्रीय सोच के व्यक्ति के गुण है कि वह अपने सोशल मीडिया को बहुत अच्छी तरीके से हैंडल ना करे, सारी सोशल मीडिया की बात को जो ध्रुवीकरण के लिए किया गया है उसको सच ना माने। सोशल मीडिया की बात सच कम होती है, प्रोपेगेंडा ज्यादा होता है, प्रोपेगेंडा से बचना चाहिए, संतुलित नागरिक बनना चाहिए और हमारे राष्ट्र के विकास में, नेशन बिल्डिंग में हमें योगदान देना चाहिए। विरोध की राजनीति और राष्ट्रवाद,
ये भी सोशल मीडिया में चल रहा है, विरोधों की राजनीति, भाई ये इस पार्टी का, ये इस पार्टी का, इसको इससे गिराना है, इसको ट्रोल करना है, इस पार्टी के प्रमुख को ट्रोल करना है, इस पार्टी के सदस्य को ट्रोल करना है, इस पार्टी के नेता को ट्रोल करना है। कैसे करेंगे भाई, उनका मीम बनाया जाता है ना, मीम बनाया, मीम डाला, कार्टून बनाए, कार्टून डाले, अखबारों में डाले, सोशल मीडिया पर डाले, सब दूर मीम बनाकर जब प्रस्तुत किया जाता है, यहां तक कि मीम तो रविश के तो हजारों मीम बनते हैं। इन मीमों से बचना होगा, विरोधी की राजनीति से बचना होगा। विरोधी की राजनीति से जब हम बचेंगे और सोशल मीडिया को साफ सुथरा करेंगे, कचरे को हम डिलीट करेंगे, जब तक कचरा डिलीट नहीं किया जाएगा तब तक सही मानसिक विकास नहीं हो पाएगा, हमारे राष्ट्रवादी चेहरा या हमारी राष्ट्रवादी परिकल्पना नहीं बन पाएगी। राष्ट्रवादी परिकल्पना बनाने के लिए सोशल मीडिया का जो टूल है, उस टूल का इस्तेमाल किया जा रहा है, उस टूल में संतुलित टूल से हमें इस्तेमाल करना होगा। 2 मिनट और लूंगा। अगला निष्कर्ष, मैं अगली स्लाइड, जी शुक्रिया पटेल साहब। निष्कर्ष, निष्कर्ष रूप में आपको सिंपल एक बात बताना चाहता हूं। यूरोप में जिन तत्वों को लेकर राष्ट्रवाद उभरा, यूरोप में जिस तरह के तत्वों को लेकर राष्ट्रवाद, मेरी आवाज सभी को सुनाई दे रही है ना, यूरोप में लेकर जो जिस तरह का राष्ट्रवाद उभरा था, उस राष्ट्रवाद के जितने भी वैचारिक तत्व अब कमजोर पड़ते नजर आ रहे हैं, नव वैचारिक प्रतिस्थापना की मांग कर रहे हैं। अब राष्ट्रवाद विश्व पटल पर आर्थिक समृद्धि नए पक्ष के साथ उभरा है और उसने अपना अस्तित्व दर्शाया है। वैश्विक राजनीति के साथ आर्थिक संबंधों का बहुत अधिक महत्व भविष्य में रहेगा, क्योंकि राष्ट्रों की समृद्धि ही भविष्य को मजबूत आधार सिद्ध होगी। जो राष्ट्र अब तक सांस्कृतिक, ऐतिहासिक, धार्मिक, सांप्रदायिक, भाषाई अस्मिता के गौरव अभिमान कट्टरता से ग्रसित हैं, जो अब भी गृह कलाश में उलझे हुए हैं, जो अब भी आतंकवाद अलगाववाद में अपना लक्ष्य बनाए हुए हैं और आने वाले समय पर समय को पहचान नहीं पा रहे हैं, पिछड़े सिद्ध हो जाएंगे, क्योंकि आने वाला समय एक वैश्विक संस्कृति का समय है और इसमें राष्ट्रों की अस्मिता को सुरक्षित रखकर साझा प्रयासों से नए विश्व की पुनर्संरचना का को केंद्रित करते हुए आपसी प्रतिस्पर्धा को महत्व देंगे। लेकिन वर्तमान समय में राष्ट्रवाद को अपनी शक्ति में बहुत अधिक कमजोर नहीं हुई है, ये एक ऐसी विचारधारा है जिसका तिरोहण धीरे धीरे होगा। खासकर भारत का राष्ट्रवाद बहुत धीमी गति से अपनी सीमाओं से बाहर हो पाएगा, क्योंकि यहाँ बहुलता की संशक्ति के साथ भाषा, बहुलता की संस्कृति के संशक्ति के साथ भाषा की विविधता और जाति, धार्मिक, सांप्रदायिक अस्मिताओं का गहरा संघर्ष मौजूद है। उम्मीद है मेरी बात आपको पसंद आई होगी, मेरा संवाद आपको पसंद आया होगा। यदि कुछ मेरी बात, मेरी विचारधारा से आपके मन को ठेस पहुंची हो, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। हम सब भारत के नागरिक हैं, अपनी स्वतंत्रता को, अपनी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को हम कायम रखना चाहते हैं। वैचारिक रूप से हम मत विभिन्न हो सकते हैं, लेकिन हमारे भीतर दिलों का फासला नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद पटेल साहब का, बहुत धन्यवाद श्रोताओं का जो जुड़े हुए हैं, लगातार 2 घंटे तक जुड़े हुए हैं और 6 दिन से जुड़े हुए हैं, उनका बहुत तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। विदुषी मैडम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने बहुत अच्छा योजना के साथ बहुत अच्छा समन्वय किया और संचालन निरंतर करती चली जा रही है, और ये जो सबको एक सूत्र में पिरोया, उन सभी का बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। शुक्रिया, धन्यवाद। धन्यवाद सर, आप आभार आपका। आपने राष्ट्रवाद क्या है, किस प्रकार का राष्ट्रवाद साहित्य और मीडिया में व्याप्त है, उस पर बहुत ही विस्तारित दृष्टिकोण से बताया है। दृष्टिकोण चाहे कुछ भी रहा हो, लेकिन यह अवश्य हमें कहना पड़ेगा कि हम जो बुद्धिजीवी वर्ग अपने आप को कहते हैं, जो पढ़ा लिखा समुदाय है, उसे अपनी परिस्थितियों को, अपने चौतरफा स्थितियों को देख करके और फिर अपने मंतव्यों को बनाना चाहिए। जब आप बात कर रहे थे, मुझे भारतेंदु युग की राष्ट्रभक्ति याद आ रही थी, जहां पर राष्ट्रवाद के 2 स्वरूप हमें दिखाई देते हैं, राजभक्ति और राष्ट्रभक्ति का। पंक्तियां हैं,
और आपके सामने रख रहा हूं। हाथों में बंदूक और निगाहों में दुश्मन रखता हूं, हाथों में बंदूक और निगाहों में दुश्मन रखता हूं, शेरों का जिगर और फौलाद का बदन रखता हूं। न जीने की फिक्र है, न जीने की फिक्र और न मरने का खौफ है मुझे, न जीने की फिक्र और न मरने का खौफ है मुझे। हमेशा वर्दी को बना के अपना कफन रखता हूँ, लूट ले कोई असमत ये होगा नहीं मेरे होते हुए, लूट ले कोई असमत ये होगा नहीं मेरे होते हुए। मैं अपनी जान गंवा कर महफूज वतन रखता हूँ, गुजारी है मैंने आधी उम्र सरहदों की चौकसी में, गुजारी है मैंने आधी उम्र सरहदों की चौकसी में, हर खतरे हर तूफान से लड़ने का फन रखता हूँ। तन्हा मर जाऊंगा अपने वतन की हिफाजत में, तन्हा मर जाऊंगा अपने वतन की हिफाजत में, हो कोई मौसम मुस्तैद अपना तन मन रखता हूँ, हो कोई मौसम मुस्तैद अपना तन मन रखता हूँ। शुक्रिया, बहुत बहुत।